वो चल चुके हैं वो आ रहे हैं, वो चल चुके हैं वो आ रहे हैं, आकर इस महफिल की रौनक बढ़ा रहे हैं। वो चल चुके हैं वो पहुंच गए हैं, वो चल चुके हैं वो पहुंच गए हैं हमारे बीच में। चीफ गेस्ट ऑफ द डे मिसेस अनुराधा, I welcome you all on the behalf of Shri Ram's New Satluj Senior Secondary School. I welcome our chief guest of the day, Mrs. Anuradha ji, CGM cum secretary, District Legal Services Authority, Sirsa. Dr. Sheila Punia ma'am, educationist, presiding over today's function. Our special guest, Dr. Ritu Tomar ji, educationist. And I would like to inform you all, due to some personal reasons, our guest of honor, Mr. Sant Kumar ji, is not with us. And बहुत अच्छा लग रहा है मुझे मंच पर से देखकर, महिला सशक्तिकरण का एक लाइव एग्जाम्पल देखते हुए बहुत खुशी हो रही है मुझे कि हमारी नारियां, हमारी फीमेल्स इतनी सशक्त हैं कि पूरी सोसाइटी को आज वो चला रही हैं। एक बार जोरदार तालियां नारी शक्ति के लिए। स्पेशल अट्रैक्शन ऑफ द डे that we are here to celebrate 35th annual prize distribution function of Shri Ram New Satluj Senior Secondary School, the school which was founded 35 years ago in a very single room, today has grown up in a big banyan tree and feeling elated to create history in the field of cultural, sports and academic field. I am also obliged to being on a part of this school. खुशियाँ नगमे बिखेर रही हैं, दबे दबे पाम से कुछ कह रही हैं, आज दिन कुछ खास है, आज दिन कुछ खास है, पधारे इस आंगन में, पधारे इस आंगन में खास मेहमान हैं, तालियों के साथ करें स्वागत इनका, तालियों के साथ करें स्वागत इनका, क्योंकि आप हमारी महफिल की शान हैं, आप हमारी महफिल की शान हैं। किसी कार्यक्रम की सफलता के लिए अच्छा आगाज जरूरी है। एक अच्छे आगाज के लिए माँ सरस्वती का आह्वान जरूरी है। Now I feel honored to call our chief guest of the day be on the stage for auspicious ceremony of lighting lamp in the feet of goddess of education Ma Saraswati and founder of this school Mrs. Shashi Sachdeva and Mr. SL Sachdeva will escort them. Please ma'am, come on the stage. माता सूरज कांति तव अंधकार मम रूप, डूबन ते रक्षा करो परहू न मैं भवकूप, बल बुद्धि विद्या देहु मोहे सुनऊ सरस्वती माता, अधम राम सागरई तुम आश्रय देव पुनातु, तुम आश्रय देव पुनातु, बुद्धि बल दे दात्री पूर्ण जगत में व्याप्त तब महिमा अमितु अनंतु, राम सागर के पाप को मातु तू ही अभंतु, मातु तू ही अभंतु। सरस्वती के भंडार की बड़ी अपूर्व बात, ज्यों खर्चे त्यों बड़े, बिन खर्चे घट जात, बिन खर्चे घट जात।
या देवी सर्वभूतेषु बुद्धिरूपेण संवेण संस्थिता नमस्तस्यै नमो नमः।
Stage and welcome our guest with her gracious hello. Word, Mr. S.L. Sachdeva. Hello, hello. I request Reena ma'am will escort her. Hello. Please, ma'am. Hello. Honorable chief guest of the day, Mrs. Anuradha ji, CJM, District Legal Services Authority, Sirsa, presiding the function. Mrs. Sheila Punia, educationist and principal, Shah Satnam Singh, Girls Senior Secondary School, Sirsa. Our special guest, Ma'am Rishu Tomar, Associate Professor, Shah Satnam Ji, Girls College, Sirsa. And Director of the school, Mr. S.L. Sachdeva, Advocate. And present here from Bharat Vikas Parishad, the patron, Shri Vinod Jagaji, Shri O.P. Mehta Ji, Shri Vijay Chok Ji, Gopal Bookseller Se, Mr. Rajkumar Ji, and Mahesh Kumar Ji, Shri I.D. Mehta Ji, Education Department Se, Educationist and ABRC, Pooja Mehta Ji, and Mrs. Mehta, a social worker from Sirsa, Mr. Rishabh Mehta, and all other parents, dear students, I warmly welcome you in this function. Mera aap sab ka dil se yahan swagat hai ki aapne apna kimti samay is vidyalay ke nanne munne bachchon ko hosla badhane ke liye, inko encourage karne ke liye diya. Bahut hi mushkil samay tha. बहुत ज़्यादा ठंड थी. इतनी ज़्यादा ठंड के अंदर विद्यालयों के अंदर बच्चे तो विंटर वेकेशन मना रहे थे और आप पेरेंट्स के सहयोग से, आपकी कोऑपरेशन से ये बच्चे इस फंक्शन की तैयारी कर रहे थे. तो बच्चों का पढ़ाई का लॉस भी नहीं हुआ, आप सबकी कोऑपरेशन मिली हमें पेरेंट्स की. 10th और 12th के बच्चों को आपने प्री बोर्ड एग्ज़ाम के लिए भेजा. सबसे अच्छी बात वो रही कि बच्चों ने छुट्टियों के दौरान प्री बोर्ड एग्ज़ाम दे दिए. और दूसरी आप सबकी अच्छी बात रही कि आपने अपने बच्चों को पार्टिसिपेट करने के लिए, प्रैक्टिस करने के लिए विंटर वेकेशन में स्कूल में भेजा, जिसमें बच्चों का स्टडी का कोई लॉस नहीं हुआ. और आज आखिरी छुट्टी के दिन आप सब ने यहाँ प्रेजेंट होकर बहुत अच्छा हमारा उत्साह बढ़ाया है, बहुत अच्छा सहयोग दिया है इन बच्चों की कामयाबी के लिए, इनके लिए विशेष के लिए. पूरा साल बच्चे मेहनत करते हैं, इस दिन की वेट करते हैं
कि हमें रिकग्निशन मिलेगी जहाँ भी जिस बच्चे ने अचीवमेंट की है, जिस भी टीचर ने किसी फील्ड में बहुत अच्छा काम किया है, और उनको भी आज रिकग्निशन मिलेगी। और जो उसी चीज़ के लिए ही हम सेलिब्रेट करते हैं एनुअल फंक्शन, क्योंकि पिछले 35 वर्षों से प्रति वर्ष, इवन जब मैंने स्कूल स्टार्ट किया था, तो बच्चों का जो एनुअल फंक्शन मैं करती आ रही हूँ। और अभी कोरोना के कारण 3 साल का गैप आ गया, बच्चों को बड़ी उत्सुकता से बड़ा इंतज़ार था कि हमारा फंक्शन हो, हमें किसी विशिष्ट अतिथि से, विशेष पर्सनैलिटी से पुरस्कार मिले मंच पर, क्योंकि हम लोग तो रोज़ इनके बीच में रहते हैं। जब कोई कामयाब हस्ती विद्यालय में आकर बच्चों को एनकरेज करते हैं तो बच्चे इंस्पायर होते हैं और उनको फॉलो भी करते हैं और उनके जैसा बनने की कोशिश भी करते हैं। तो आज जो हमारे गेस्ट हैं, जैसे कि डॉक्टर ऊर्जा कह रही थी कि महिला सशक्तिकरण है, तो उसका वाकई में ही उदाहरण है। वो एक महिला का अपने छोटे छोटे बच्चों के साथ जज की कुर्सी पर बैठकर न्याय देना बहुत बड़ा चैलेंज का काम है। मैम से बात हो रही थी, मैम के छोटे छोटे बच्चों को भी बहुत अच्छा लुक आफ्टर कर रहे हैं और साथ में अपना न्यायपालिका की कुर्सी को भी निभा रहे हैं। और लीगल सर्विसेज अथॉरिटी जो है, ये तो वैसे ही समाज सेवा का काम करती हैं। तो समाज में आने वाली जो बुराइयां हैं उनको दूर करने के लिए और लीगल एड, फ्री लीगल एड देने के लिए मैम का समाज को बहुत बड़ा योगदान है। और मैडम पहले भी इस विद्यालय में आ चुकी हैं और बच्चे उनसे बहुत इंस्पायर हुए हैं, हमारी गर्ल्स बहुत इंस्पायर हुई हैं। और जब कोई ऐसा व्यक्तित्व विद्यालय के अंदर आता है तो बच्चे उसे ज़रूर फॉलो करते हैं, एक या दो बच्चे उनके जैसा ज़रूर बन जाते हैं और वो हमारे बीच आते भी हैं मिलने, और आज फील्ड में हैं भी, कुछ एलुमनाइज को हमने आज बुलाया भी हुआ है। और दूसरी हमारी जो है बहुत बढ़िया एडमिनिस्ट्रेटर, सशक्त पढ़ी लिखी मैया, जिन्होंने अपना जीवन, पूरा जीवन ही इस एजुकेशन फील्ड को दे दिया, जहाँ पढ़ी उसी विद्यालय के अंदर प्रिंसिपल के पद पर कार्य कर रही हैं। मुझे कई बार इनके विद्यालय में जाने का मौका मिला और इनके बड़े बड़े कार्यक्रम, मिसेस शीला पूनिया, इनके बड़े बड़े कार्यक्रम देखने का अवसर मिला, जो कि वाकई कुछ सिखाते हैं। मैं तो खुद बहुत इंस्पायर हुई इनसे, मैम से, कि इतनी बड़ी मैनेजमेंट, इतनी बड़ी संस्था ये अकेली चला रही हैं, जहाँ कोई मेल टीचर भी नहीं है, जहाँ मेल की एंट्री भी नहीं है, ओनली लड़कियाँ शिक्षा प्राप्त कर रही हैं, ओनली फीमेल टीचर्स हैं, उनके साथ रह के एक विद्यालय चलाना, शहर में एक पूरा नाम कमाना, और बड़े बड़े चैलेंजेस इनके साथ आए हैं, इनकी संस्था के साथ, उसके बाद भी एक विद्यालय को मेंटेन रखना, डिसिप्लिन, शिक्षा, संस्कार, हर चीज़ को मेंटेन रखना एक महिला के लिए बहुत मुश्किल काम होता है। और तीसरी हमारे बीच विशिष्ट अतिथि हैं, बहुत बड़ी आर्टिस्ट हैं और बड़ी सॉफ्ट स्पोकन, बड़ी सूदिंग पर्सनैलिटी, मैम रिशु तोमर जी, इनसे भी मैं बहुत इंस्पायर हूँ। कॉलेज में लड़कियों को इतना अच्छा इन्होंने मोटिवेट किया हुआ है, नहीं तो आजकल बच्चे टीचर का कहना नहीं मानते कॉलेज में, कॉलेज के बच्चों को टीचर को अपनी बात मनवाना बहुत मुश्किल काम होता है, पर इनके विद्यालय का भी डिसिप्लिन देखने को मिलता है। तो ये जो बड़ी बड़ी पर्सनैलिटी जो आपके बीच में आए हैं, जो व्यक्तित्व आए हैं, ये ज़रूर बच्चों को इंस्पायर करेंगे। और मैं पेरेंट्स को भी कहूँगी कि इनको ध्यानपूर्वक सुनेंगे और बच्चों को भी इनके जैसा बनने की प्रेरणा देंगे। और हमारी एजुकेशनिस्ट मैम पूजा मेहता बैठी हैं ABRC, ये भी बहुत समाज सेवा के कार्य में लगी रहती हैं और सरकारी स्कूलों में जाकर बच्चियों को अच्छे संस्कार, अच्छी शिक्षा देने का पूरा प्रयास करती हैं। और इसके बाद जो भारत विकास परिषद शहीद भगत सिंह शाखा से सभी सम्मानित सदस्य उपस्थित हैं, और इसी के बीच हमारे बीच हमारे विद्यालय के पैट्रन स्वामी अवधेशानंद गिरी जी की संस्था जो प्रभु प्रेमी संघ बनी हुई है, उनके प्रधान व पैट्रन श्री राजीव बांसल जी व श्री जगदीश बांसल जी भी हमारे बीच पहुंचे हैं,
उनका यहाँ पहुँचने पर स्वागत है, जो ये अपने कार्य करने के साथ साथ धार्मिक संस्था को भी चला रहे हैं और संस्कार भी फैला रहे हैं। और भारत विकास परिषद जो शहीद भगत सिंह शाखा, इस विद्यालय को समय समय इन्होंने समर वेकेशन के दौरान विद्यालय में बाल संस्कार शिविर लगाया, तो बच्चों में आजकल संस्कारों की बहुत ज़्यादा ज़रूरत है। शिक्षा हम दे रहे हैं, किताबी ज्ञान दे रहे हैं, वो ऑनलाइन भी मिल रहा है, यूट्यूब पे भी मिल रहा है, लेकिन संस्कार बच्चों को ना तो घर से मिल रहे हैं ना बाहर से मिल रहे हैं। आज संस्कारों की बहुत ज़्यादा ज़रूरत है बच्चों को। छोटे छोटे बच्चे पेरेंट्स कहते हैं कि कहना नहीं मानते हैं, कहीं हमारी कमी रह जाती है, कई बार हम समय नहीं देते बच्चों को। बच्चे अपनी परफॉर्मेंसेस में दिखाएंगे अपने दिल का दर्द यहाँ, कि उनको कैसे दिक्कत होती है, कैसे वो अपना लक्ष्य निर्धारण नहीं कर पाते। हमने जो इस विद्यालय के फंक्शन का थीम लिया है लक्ष्य, आज के टाइम में बहुत बड़ा चैलेंज है कि क्या बनेंगे। हम बच्चे से पूछते हैं क्या बनोगे, बच्चों के पास तीन ही जवाब होते हैं, डॉक्टर, इंजीनियर और या टीचर, बाकी जो आसपास के उनको दिखते हैं, लेकिन कुछ हटके नहीं सोचते। तो हटके सोचना बच्चों को सिखा रहे हैं हम इस विद्यालय में, जो कि विद्यालय की रिपोर्ट में आपको बड़े डिटेल से दिखाया जाएगा कि क्या हम हटके सिखा रहे हैं। तो इसी तरह संस्कारों के साथ साथ स्किल एजुकेशन, नई टेक्नोलॉजी, हाईटेक एजुकेशन कम बजट के अंदर हम देने का पूरा प्रयास कर रहे हैं, और आप पेरेंट्स का हमें पूरा सहयोग मिल रहा है। तो मैं दिल से आप सबका यहाँ बहुत बहुत स्वागत करती हूँ, और इस लक्ष्य थीम को गौर से देखने के लिए आपसे प्रार्थना करती हूँ। हर आइटम में बच्चों ने कोई संदेश दिया है कि बच्चों को कैसे उनका लक्ष्य निर्धारण करने में हम सहयोग करें। अध्यापक और पेरेंट्स दोनों की बराबर जिम्मेवारी है कि बच्चे को सहयोग दे कुछ बनने के लिए, कामयाब इंसान बनने के लिए, ना कि डॉक्टर इंजीनियर रोबोट बनने के लिए। तो हमने बच्चों को कामयाब इंसान बनाना है, ना कि नोटों की मशीन बनाना है और ना कोई रोबोट बनाना है। तो यही हमारा उद्देश्य है और हमारा थीम भी यही है, स्टडी विद फन। तो बच्चे इंजॉय के साथ कैसे पढ़ते हैं, बच्चों को टैलेंट को पहचान कर कैसे हम शिक्षा की तरफ जोड़ते हैं, ये सब बच्चे आपको दिखाएंगे अपनी जो यहाँ प्रस्तुतियाँ देंगे उनके माध्यम से। और आप सबसे भविष्य में भी मैं यही आशा करती हूँ कि आप समय समय पर विद्यालय को सहयोग देते रहेंगे और अपने बच्चों को टीचर्स के पास भेजेंगे उनको संस्कार युक्त शिक्षा देने के लिए। और हमारे आज के मुख्य अतिथि और प्रिजाइडिंग मैम और स्पेशल गेस्ट एंड अदर स्पेशल गेस्ट, उनका यहाँ पहुँचने पर फिर से दिल से स्वागत है और बहुत बहुत धन्यवाद कि आपने अपने कीमती समय इन बच्चों को दिया है। और हमारे बीच स्काउट से पवन जी भी पहुँचे हुए हैं, उनका भी यहाँ पहुँचने पर स्वागत है। और कुछ नाम मैं नहीं बोल पाई, श्री प्रेम मेहता जी, मिसेज मेहता जी, मैम मीनाक्षी कटारिया जी, जो पहले यहाँ प्रिंसिपल के पद पे काम कर गई हैं, और गीता सचदेवा जी, उन सब का, कोमल मेहता जी, सबका यहाँ पहुँचने पर बहुत बहुत स्वागत है, धन्यवाद, जय हिंद। चांदी कुड़ी बदला दी पैन, सर तेनु बिजली बिजली कैन, सर तेनु बिजली बिजली कैन। हेलो गाइस, व्हाई आर यू डूइंग फन टुडे? इज इट अ फन डे? ना यार, टेस्ट नंबर आई कट, स्कूल से पहले से डंडे, ओ वी ठंडे ठंडे, असी मनोरा गए संडे। व्हाट डू यू मीन? मीनिंग बिल्कुल साफ, पहला करेंगे फंक्शन एंजॉय, फिर करांगे पढ़ाई, तुसी भी देखो साडा डांस, आज है संडे, आज है संडे। थैंक यू।
Bhavya. First is Bhavya. Bhavya, stand up. Second, Drishti, Mannat, Divisha. First of all, Bhavya from Nutan Vatika, Drishti from Nutan Vatika. To show the process of turning a caterpillar into a beautiful butterfly, a huge round of applause for them.
पार्टिसिपेंट्स ऑफ कैटरपिलर डांस अवीरा रावी सिंह ऋषिका दिया दीपांशी वंशिका प्रियांश समीर भव्या सोनी. नाउ आई वुड रिक्वेस्ट आर गेस्ट टू ऑनर आर टीचर इन चार्जेस ऑफ दिस परफॉर्मेंस मिसेस निधि एंड मिसेस भावना विद अ टोकन ऑफ लव. हाय राम राम बाण के होया उदास क्यों कर स. राम राम बाण के बताऊं बहू के छोरी होई से. अरे वाह या तो अच्छी बात से लड्डू तो खवाते फिर. के अच्छी बात से मेरी तो किस्मत माड़ी से भाग्यशाली हो में से वे लोग जिनका घर छोरा हुए से. रेबावली सो भाग्यशाली होवे से वा लोग जिनके घर छोरी होवे से. रे दो घर की लाज उन पे भी बेटी पर आई होवे से और हर माँ बाप खातर मुश्किल उसकी विदाई होवे से. विदाई तो पहले छोरी की पढ़ाई लिखाई जरूरी होया करे है संस्कार जरूरी होया करे है इसके बिना हर माँ बाप की परवरिश अधूरी से. अच्छा ए पढ़ेगी बेटी बचेगी बेटी पढ़ेगी.
कल्पना बनके ने अंबर में भरी उडारी, कल्पना बनके ने अंबर में भरी उडारी, फौज में भरती हो दुश्मन पे पड़ेगी भारी। सुथरा सावर देख सगाइए, आछे घर में बेटी ब्याहिए, आछे घर में बेटी ब्याहिए, हो तारी सुथरी सोनी शान बटे, हो कर दू थारी मान बटे, हो थारी सुथरी सोनी शान बटे, हो कर दू थारी मान बटे। हेलो, आई रिक्वेस्ट आर गेस्ट टू ऑनर आर टीचर इन चार्ज मिस मनीषा विद अ टोकन ऑफ लव। अ वेरी प्लेजेंट आफ्टरनून टू वन एंड ऑल प्रेजेंट हेयर, वर्दी चीफ गेस्ट ऑफ द डे मिस अनुराधा जी, चीफ जुडिशियल मजिस्ट्रेट कम सेक्रेटरी डिस्ट्रिक्ट लीगल सर्विसेज अथॉरिटी सिरसा, Dr. Sheila Punia ji, presiding over today's function, and our special guest, Dr. Rishu Tomar ji, educationist, Mr. and Mrs. Sachdeva, founder of this school, board of all invited dignitaries, all invited guests, media partners, parents, and my dear students. Hamare desh ke purv rashtrapati श्री एपीजे अब्दुल कलाम ने क्या खूब कहा है, सपने वो नहीं होते जो नींद में देखे जाते हैं, पर सपने वो होते हैं जो आपको सोने नहीं देते। श्री राम न्यू सतलुज सीनियर सेकेंडरी स्कूल एक ऐसा सपना जो आज से 35 वर्ष पूर्व श्रीमती शशि सचदेवा एवं श्री श्यामलाल सचदेवा एडवोकेट द्वारा देखा गया था, जिसका एकमात्र उद्देश्य ज़्यादा से ज़्यादा बच्चों को गुणवत्तापूर्ण शिक्षा यानी कि क्वालिटी ऑफ एजुकेशन प्रोवाइड करवाना था, है और रहेगा। इस विद्यालय की नींव सन 1988 में जुना पीठाधीश्वर आचार्य महामंडलेश्वर अनंत श्री विभूषित स्वामी अवधेशानंद गिरिजी महाराज द्वारा की गई थी, उनके करकमलों से रखी गई थी। आज यह विद्यालय प्री नर्सरी से 12वीं कक्षा तक के विद्यार्थियों को गुणवत्तापूर्ण शिक्षा प्रदान कर रहा है। प्रथमतः मैं आपको विद्यालय की कुछ विशेषताएं बताना चाहूंगी। हमारे विद्यालय का सबसे बड़ा वैशिष्ट्य यह है कि श्रीराम न्यू सतलुज सीनियर सेकेंडरी स्कूल जिले का पहला स्कूल, सिरसा का ऐसा पहला स्कूल है जहाँ पर रोबोटिक्स लैब की स्थापना की गई, जहाँ पर विद्यार्थी अपनी कल्पना को आकार दे सकते हैं। आर स्टूडेंट्स कैन क्रिएट एन
anything they can think of and fly high with the wings of imagination and creativity. साथ ही साथ मुझे यह बताने में भी अत्यंत प्रसन्नता हो रही है कि सन 2009 में इन द ईयर 2009 पूरे सिरसा जिले में SRNSS पहला विद्यालय था जहां स्मार्ट क्लासेस की शुरुआत की गई थी. आर मेन मोटो इज लर्निंग बाय डूइंग. कीपिंग दैट इन माइंड, स्कूल कैंपस प्रोवाइड्स वेल इक्विप्ड फिजिक्स, केमिस्ट्री एंड बायो लैब्स, जिनकी सहायता से हमारे विद्यार्थी विज्ञान विषय यानी कि साइंस सब्जेक्ट की बेहतर समझ कर पाते हैं. इन लैब्स में अनेकों प्रकार के एक्सपेरिमेंट्स के द्वारा विद्यार्थियों को अनेकों कॉन्सेप्ट्स के बारे में बहुत सरल तरीके से समझाया जाता है. ही नहीं, आज के तकनीकी दौर में हमारे विद्यार्थी खुद को कहीं भी कम ना आंकें, इसके लिए विद्यालय में कंप्यूटर लैब की सुविधा भी उपलब्ध कराई गई है, जिसके अंदर नेशनल एजुकेशन पॉलिसी 2020 को मद्देनज़र रखते हुए कोडिंग भी विद्यार्थियों को सिखाई जा रही है. लाइब्रेरीज स्टोर द एनर्जी दैट फ्यूल्स द इमेजिनेशन एंड वी एट SRNSS वांट टू फ्यूल अप द इमेजिनेशन ऑफ आर स्टूडेंट्स. इसी को ध्यान में रखते हुए विद्यालय प्रांगण में लाइब्रेरी की सुविधा उपलब्ध कराई गई है, जिसमें लगभग 5000 से भी ज़्यादा बुक्स उपलब्ध हैं, जिससे हमारे स्टूडेंट्स अपने विज़न यानी सोचने के दायरे को एनहांस कर सकें. आज के युग में जहां किताबी ज्ञान के साथ साथ सोशल स्किल्स, इंटेलेक्चुअल स्किल्स, मॉरल वैल्यूज़, व्यक्तित्व प्रगति और पर्सनैलिटी डेवलपमेंट ज़रूरी है, इन्हीं सब स्किल्स को बढ़ावा देने के लिए विद्यालय में अन्य सांस्कृतिक गतिविधियों का आयोजन भी किया जाता है, जिसके लिए विद्यालय में म्यूज़िक एंड डांस लैब की व्यवस्था भी की गई है, जहां गिटार, तबला, कीबोर्ड जैसे अनेकों प्रकार के म्यूज़िक इंस्ट्रूमेंट्स भी उपलब्ध हैं. श्री राम्स न्यू सतलुज सीनियर सेकेंडरी स्कूल गुणवत्तापूर्ण शिक्षा सभी क्षेत्र के छात्रों को तक पहुंचा सके, इसे मद्देनज़र रखते हुए विद्यालय में ट्रांसपोर्ट फैसिलिटी भी दी जा रही है, जिससे कि शहर भर के एवं आसपास के ग्रामीण इलाकों के विद्यार्थी सरलतापूर्वक विद्यालय तक पहुंच सकें एवं सर्दी एवं गर्मी से बचाव रख सकें. विद्यार्थियों की सुरक्षा को ध्यान में रखते हुए विद्यालय का हर कॉरिडोर, हर क्लासरूम, ग्राउंड, विद्यालय का हर कोना 24/7 कैमराज की, CCTVs की निगरानी में रहता है. इट इज़ सेड दैट अ हेल्दी माइंड लिव्स इन अ हेल्दी बॉडी. विद्यार्थी जीवन में शारीरिक स्वास्थ्य का बहुत महत्व है, खास करके आज के समय में जब हर व्यक्ति फ़ोन, लैपटॉप्स जैसे गैजेट से घिरा हुआ है, और शारीरिक स्वास्थ्य पर तो असर पड़ता ही है इन गैजेट्स का, इनके साथ साथ मानसिक स्वास्थ्य पर भी बहुत असर पड़ता है. इससे बचाव करने के लिए विद्यालय में समय समय पर स्पोर्ट्स एक्टिविटीज़ का आयोजन कराया जाता है एवं हर वर्ष खेलकूद महोत्सव का आयोजन भी किया जाता है, जिसमें इंटर हाउस स्पोर्ट्स मीट के माध्यम से ना केवल विद्यार्थी शारीरिक रूप से बल्कि मानसिक तौर से भी स्वस्थ रहते हैं, और इसके साथ साथ उनमें हेल्दी कंपटीशन एंड स्पोर्ट्समैनशिप की भावना भी उनमें उत्पन्न होती है. विद्यालय की स्कूल ऐप एवं वेबसाइट अवेलेबल है, जहां पर आप अपने बच्चों की एकेडमिक्स, कल्चरल, स्पोर्ट्स, हर प्रकार की गतिविधियां देख सकते हैं. साथ ही साथ में विद्यालय की सभी गतिविधियां आपको हमारे सोशल मीडिया प्लेटफॉर्म्स पर अवेलेबल रहेंगी. विद्यालय प्रबंधन फेसबुक, इंस्टाग्राम, यूट्यूब, ट्विटर, इन प्लेटफॉर्म्स पर एक्टिव है. आप इन प्लेटफॉर्म्स पर जाकर स्कूल प्रोफाइल को फॉलो कर सकते हैं, जिससे विद्यार्थियों की लेटेस्ट एक्टिविटीज़ की अपडेट्स आप तक पहुँचती रहें. SRNSS की सहायक संस्था
ईव मून्स प्ले स्कूल की स्थापना 2012 यानी कि 2012 में हुई थी, जहां पर हमारे नन्हे मुन्ने फूल जैसे बच्चे शिक्षा प्राप्त करते हैं। हमारे विद्यालय की संस्थापिका श्रीमती शशि सचदेवा जी, उनका ये मानना है कि बच्चे फूल की तरह होते हैं। इसी विचार से प्रेरित होकर हमारे ईव मून्स प्ले स्कूल की क्लासेस का नाम कुछ इस प्रकार से रखा गया है, नूतन वाटिका यानी कि प्री नर्सरी, प्रवेश वाटिका यानी कि LKG एंड उपवन यानी कि UKG, जहां पर हमारी नन्ही मुन्नी कलियां खिल करके फूल बन जाती हैं और हमारे पास पूरा एक बाग, एक उपवन हमारे पास तैयार हो जाता है। ईव मून्स प्ले स्कूल यही दुआ करता है कि हर बच्चे का जीवन सुंदर फूलों की तरह खिला रहे, किसी भी तरह की परिस्थितियां उन्हें मुरझा न सकें। और सभी पेरेंट्स से मेरा यही अनुरोध है कि आइए हम और आप मिल करके इस उपवन को सदा यूं ही खिलखिलाता हुआ देखें। अब मैं वर्ष 2020-21, 21-22 व 22-23 में हमने क्या अचीवमेंट्स हासिल की हैं उसे आपके साथ साझा करना चाहूँगी। इन वर्षों के दौरान सबसे बड़ी चुनौती रही कोरोना काल की, जब पूरा देश तनावपूर्ण माहौल में था, जब पूरे देश में तनावपूर्ण माहौल बना हुआ था, वहाँ सबसे बड़ी चुनौती थी ऑनलाइन पढ़ना एवं ऑनलाइन पढ़ाना, जिसे हमारे विद्यालय के विद्यार्थियों एवं अध्यापकों ने बहुत खूबसूरती से बिना थके एवं बिना घबराए पूर्ण किया। कोरोना काल के समय में हमारे अध्यापकों ने स्कूल ऐप एवं YouTube चैनल के माध्यम से ना केवल ऑनलाइन पढ़ाया बल्कि ऑनलाइन एक्टिविटीज़ भी कराई और विद्यार्थियों ने भी पूरी ऊर्जा के साथ ऑनलाइन क्लासेस एवं एक्टिविटीज़ में भाग लिया। और इन सब में सबसे बड़ा सहयोग आप लोगों का यानी कि अभिभावक गण का रहा। मुझे लगता है कि अगर टीचर्स और पेरेंट्स एक साथ आ जाएं तो पूरी दुनिया की, पूरी कायनात की ऐसी कोई परिस्थिति नहीं है जो बच्चों को पढ़ने से रोक सकेगी। आप सभी को हम सादर धन्यवाद करते हैं, आप लोगों का आभार, क्योंकि आपके और हमारी कोऑपरेशन से ही हमारे बच्चे सक्सेसफुल हो पा रहे हैं। इन वर्षों की सबसे बड़ी उपलब्धि अब मैं बताना चाहूँगी, इन वर्षों की सबसे बड़ी उपलब्धि रही कि सत्र 2022-23 में हम विद्यालय प्रांगण में एक वेल इक्विप्ड अटल टिंकरिंग लैब यानी कि रोबोटिक्स लैब की स्थापना कर सकें। टिंकरिंग का अर्थ होता है जहाँ पर हमारे यंग साइंटिस्ट यानी हमारे बुद्धिशील विद्यार्थी एक्सपेरिमेंट्स कर सकें और वहाँ नए कॉन्सेप्ट्स को सीख सकें और अपने अंदर की सृजनशीलता यानी कि क्रिएटिविटी को बढ़ावा दे सकें। इस लैब की स्थापना स्वयं में एक उपलब्धि है और उससे भी बड़ी उपलब्धि ये है कि रेगुलर बेसिस पर हमारे विद्यार्थी टाइम टेबल को फॉलो करते हुए उस लैब में जा रहे हैं और इस लैब में प्रैक्टिकल नॉलेज लेकर विद्यार्थी मॉडल तैयार कर रहे हैं और इंटर स्कूल कॉम्पिटिशन्स में पुरस्कार जीत रहे हैं। हाल ही में ब्लॉक लेवल साइंस ड्रामा में हमारे विद्यार्थियों ने भाग लिया, जहां सिरसा ब्लॉक के सभी विद्यालयों ने भाग लिया, पर श्री राम्स NS सीनियर सेकेंडरी स्कूल के विद्यार्थियों ने अपने अध्यापकों के मार्गदर्शन में मेहनत की एवं प्रथम स्थान प्राप्त किया एवं डिस्ट्रिक्ट लेवल पर जहां सिरसा, एलनाबाद, डव्वाली, बड़ागुड़ा, रानिया, ओडा, नाथुसरी चौपटा सातों ब्लॉक्स के विद्यालयों ने भाग लिया था, उसमें भी हमारे विद्यार्थियों ने द्वितीय स्थान प्राप्त किया और हम सबका नाम रोशन किया। विज्ञान के क्षेत्र में इस विद्यालय के विद्यार्थियों ने बहुत सी उपलब्धियां हासिल की हैं जिसके कई प्रमाण हैं, जैसे कि 7वीं कक्षा का सौरव पुत्र श्री राम किशन ने इंटर स्कूल साइंस एग्जीबिशन ब्लॉक लेवल कॉम्पिटिशन पर प्रथम स्थान प्राप्त किया। 10वीं कक्षा का प्रियांशु पुत्र श्री देवेंद्र कुमार ने उसी इंटर स्कूल साइंस एग्जीबिशन कॉम्पिटिशन ब्लॉक लेवल पर तृतीय स्थान प्राप्त किया। इतना ही नहीं, जो रिसर्च प्रोजेक्ट्स कॉलेज लेवल पर किए जाते हैं उन रिसर्च प्रोजेक्ट्स में हमारे विद्यार्थी विद्यालय स्तर से ही भाग लेना शुरू कर चुके हैं।
हाल ही में 9वीं कक्षा के मुकुल और 11वीं कक्षा के ऋषभ ने रिसर्च प्रोजेक्ट्स में भाग लिया और अब समय है विज्ञान के क्षेत्र में सबसे बड़ी उपलब्धि बताने का। श्री राम्स न्यू सतलुज सीनियर सेकेंडरी स्कूल हर वर्ष इंस्पायर अवार्ड्स मानक में हिस्सा लेता है और हर वर्ष हमारे विद्यालय के विद्यार्थी इंस्पायर अवार्ड्स के लिए चुने जाते हैं। मुझे बताते हुए बड़ा ही गर्व हो रहा है कि सत्र 2021-22 यानी कि सेशन 2021-22 में 10वीं कक्षा का छात्र शुभम रावत पुत्र श्री चंद्र रावत का चयन भारत सरकार के द्वारा, भारत सरकार की मिनिस्ट्री ऑफ साइंस एंड टेक्नोलॉजी के द्वारा कोविड-19 पर मॉडल बनाने के लिए उसका चयन किया गया। हमें अत्यंत गर्व है ऐसे बच्चों पर जो राष्ट्रीय स्तर पर ना केवल अपने माता पिता का, अध्यापकों का एवं विद्यालय का नाम रोशन करते हैं बल्कि पूरे जिले का नाम रोशन करते हैं। किसी भी विद्यालय की नींव होती है अच्छी शिक्षा, और अच्छी शिक्षा का प्रमाण प्राप्त होता है 10वीं एवं 12वीं के बोर्ड परिणाम से, और हर वर्ष हमारे विद्यार्थी अपना नाम मेरिट लिस्ट में दर्ज कराकर अपने माता पिता, शिक्षकों एवं जिले का नाम रोशन कर रहे हैं। सत्र 2019-20, 2020-21 एवं 21-22 का 10वीं व 12वीं कक्षा का बोर्ड परिणाम 100% रहा। पिछले 35 वर्षों से हमारे विद्यार्थी निरंतर बोर्ड की मेरिट लिस्ट में तो अपना नाम दर्ज करा ही रहे हैं, उसके साथ साथ विभिन्न प्रकार के इंटर स्कूल क्विज कॉन्टेस्ट में भी भाग लेते हैं। 20 दिसंबर 2022 को डिपार्टमेंट ऑफ न्यू एंड रिन्यूएबल एनर्जी हरियाणा एवं ADC सिरसा के द्वारा एनर्जी कंजर्वेशन वीक 2022 मनाया गया था, जिसमें इंटर स्कूल क्विज कॉम्पिटिशन में मुकुल, अंशिका, अभिनूर ने द्वितीय स्थान प्राप्त किया था। इंटर स्कूल ऐसे कॉम्पिटिशन में गुंजन ने द्वितीय स्थान प्राप्त किया एवं इंटर स्कूल पोस्टर मेकिंग कॉम्पिटिशन में मुस्कान ने तृतीय स्थान प्राप्त किया। टू इम्प्रूव द क्वालिटी ऑफ एजुकेशन स्कूल मैनेजमेंट इज कंटिन्यूसली ऑर्गेनाइजिंग ओलंपियाड्स फॉर ऑल द क्लासेस एंड फॉर ऑल द सब्जेक्ट्स। समय समय पर ऐसे ओलंपियाड्स कराने का हमारा एकमात्र उद्देश्य है कि शिक्षा की गुणवत्ता में बढ़ोतरी आ सके एवं भविष्य में होने वाले कॉम्पिटिटिव एग्जाम्स में विद्यार्थी सरलतापूर्वक सफलता प्राप्त कर सकें। सत्र 2022-23 में अभी तक 3 बार ओलंपियाड्स हो चुके हैं और उन ओलंपियाड्स में जो विद्यार्थी उत्कृष्ट स्थान पर रहे, मैं अब उनका नाम बोलना चाहूँगी। फर्स्ट ऑफ ऑल जाहनव फ्रॉम क्लास 2nd, मनीष फ्रॉम क्लास 3rd, प्राची फ्रॉम क्लास 5th, शिरीशा फ्रॉम क्लास 5th, जसनूर फ्रॉम क्लास 6th, सवनीत फ्रॉम क्लास 7th, जन्नत फ्रॉम क्लास 11th, पूनम फ्रॉम क्लास 12th। एक बार इन विद्यार्थियों के लिए हौसला अफजाई करने के लिए एक बार ज़ोरदार तालियां तो बनती हैं इन बच्चों के लिए। विद्यार्थियों में प्रत्येक विषय का ज्ञान वर्धन हो सके इसके लिए विद्यालय प्रांगण में समय समय पर मैथमेटिक्स डे, साइंस डे, GK डे एवं इस प्रकार से सभी सब्जेक्ट्स डे को सेलिब्रेट किया जाता है। 22 दिसंबर 2022 को विद्यालय में इंटर हाउस मैथ क्विज के रूप में कराकर मैथमेटिक्स डे मनाया गया और हर सब्जेक्ट को बराबर का महत्व देने के लिए समय समय पर एजुकेशनल फेयर कम एक्सपो का आयोजन भी किया जाता है। विद्यालय का सही मायने में अर्थ होता है एक ऐसा संस्थान जहां विद्यार्थियों को सैद्धांतिक एवं व्यवहारिक यानी कि थ्योरेटिकल एंड प्रैक्टिकल दोनों प्रकार का ज्ञान दिया जाए, और इसी सिद्धांत पर श्री राम्स NSS पिछले 35 वर्षों से कार्यरत है। इसका नवीनतम उदाहरण है मॉक पार्लियामेंट, जिसका आयोजन विशेषकर 9वीं से 12वीं कक्षा के विद्यार्थियों के लिए किया गया था। मॉक पार्लियामेंट का उद्देश्य विद्यार्थियों को यह बताना था
कि सदन में किस प्रकार से पक्ष एवं विपक्ष में देश के हित में बहस होती है, बिल किस प्रकार से पास किया जाता है एवं सदन का शिष्टाचार किस प्रकार का होता है। इसी के साथ अब मैं अन्य गतिविधियां जो विद्यालय स्तर पर निरंतर होती रहती हैं उनके बारे में बताना चाहूँगी। हमारा उद्देश्य है कि इस विद्यालय का हर विद्यार्थी आत्मविश्वासी, ज्ञानवान और बुद्धिजीवी बने, जिसकी शुरुआत हम प्ले सेक्शन यानी कि हमारे जो प्ले विंग है वहीं से करते हैं। ईव मून्स प्ले स्कूल के नन्हे मुन्ने विद्यार्थियों के लिए समय समय पर शो एंड टेल कंपटीशन, स्टोरी टेलिंग कंपटीशन, राइम रेसिटेशन कंपटीशन, हैवी एंड लाइट ऑब्जेक्ट एक्टिविटी, नंबर रिकग्निशन एक्टिविटी, फ्रूट्स डे, अपोजिट वर्ड्स एक्टिविटीज़, सोशल यूटिलिटी प्रोडक्टिव वर्क, थम पेंटिंग, आउटडोर एक्टिविटीज़, रिलीजियस एक्टिविटीज़, इस प्रकार की एक्टिविटीज़ समय समय पर कराई जाती है, जिससे विद्यार्थियों को शिक्षा बोझ ना लगकर इंटरेस्टिंग लगने लगती है एवं हर कॉन्सेप्ट की अच्छी समझ बन पाती है। क्लासेस फर्स्ट टू ट्वेल्थ के लिए भी विभिन्न प्रकार की एकेडमिक्स एक्टिविटीज़ कराई जाती हैं और लर्निंग बाय डूइंग मोटो पर पूरा ध्यान दिया जाता है। कक्षा पहली से बारहवीं के विद्यार्थियों की विभिन्न प्रकार की स्किल्स पर कार्य किया जाता है। फर्स्ट ऑफ ऑल क्रिटिकल एंड क्रिएटिव थिंकिंग, प्रॉब्लम सॉल्विंग स्किल्स को बेहतर करने के लिए समय समय पर विद्यार्थियों के भविष्य में आने वाले चैलेंजेस पर डिबेट कॉम्पिटिशन, स्पीच कॉम्पिटिशन, प्रॉब्लम सॉल्विंग स्किल्स को बढ़ावा देने के लिए इस तरह की एक्टिविटीज़ कराई जाती हैं, जिससे विद्यार्थियों में सोचने समझने की क्षमता बढ़ सके। कोलैबोरेशन अक्रॉस नेटवर्क्स एंड लीडिंग बाय इन्फ्लुएंस स्किल्स के लिए इंटर हाउस एवं इंटर स्कूल कॉम्पिटिशन्स कराए जा रहे हैं। डिसीजन मेकिंग स्किल्स को बढ़ाने के लिए क्लासरूम एक्टिविटीज़ में विद्यार्थियों के लिए सिचुएशन बेस्ड एक्टिविटीज़ कराई जाती हैं। इसी प्रकार से कम्युनिकेशन स्किल्स, सोशल स्किल्स, सेल्फ मैनेजमेंट स्किल्स, रिसर्च स्किल्स, थिंकिंग स्किल्स आदि स्किल्स पर विभिन्न प्रकार की एक्टिविटीज़ के माध्यम से बच्चों को सिखाया जाता है। इन्हीं स्किल्स को मद्देनज़र रखते हुए समय समय पर विभिन्न प्रकार की एक्टिविटीज़ कराई जा रही हैं, जैसे कि आप यहाँ स्क्रीन पर देख भी सकते हैं। इसी के साथ विशेषकर सिक्स टू ट्वेल्थ के विद्यार्थियों के लिए समय समय पर कैरियर काउंसलिंग सेशंस का आयोजन भी किया जाता है। अब मैं आपको सांस्कृतिक उपलब्धियों के बारे में बताना चाहूँगी। श्री राम्स न्यू सतलुज सीनियर सेकेंडरी स्कूल नॉट जस्ट फोकसेस ऑन एकेडमिक्स ग्रोथ ऑफ अ स्टूडेंट बट ऑल्सो एम्फसाइजेज ऑन द ओवरऑल डेवलपमेंट ऑफ अ चाइल्ड इंक्लूडिंग कल्चरल एक्टिविटीज, स्पोर्ट्स एक्टिविटीज एंड मच मोर। पिछले 35 वर्षों से श्री राम्स NSS कल्चरल इवेंट्स में अपना परचम लहरा रहा है, चाहे वो डिस्ट्रिक्ट लेवल पर हो, स्टेट लेवल पर हो या नेशनल लेवल पर हो। हर वर्ष हमारे विद्यार्थी अनेकों प्रकार की सांस्कृतिक प्रतियोगिताओं में भाग ले रहे हैं और हम सब का नाम रोशन कर रहे हैं। लेट मी अनाउंस द फैदर्स एडेड टू द क्राउन ऑफ श्री राम्स इन द सेशन 2022 एंड 23। हाल ही में 19 अक्टूबर को हरियाणवी OTT प्लेटफॉर्म स्टेज ऐप एवं हरियाणा कला परिषद के द्वारा एक राज्य स्तरीय प्रतियोगिता का आयोजन किया गया था, जिसका नाम अनुभव रंग महोत्सव दिया गया था, जिसमें नृत्य, नाटक, गायन, पेंटिंग आदि प्रतियोगिताएं कराई गई थी, जहां हमारे विद्यार्थियों ने न केवल भाग लिया बल्कि नाटक में प्रथम स्थान, गायन में द्वितीय स्थान एवं नृत्य में तृतीय स्थान प्राप्त किया। इतना ही नहीं, भारत विकास परिषद के द्वारा आयोजित जिला स्तरीय समूह गान एवं संस्कृत गायन प्रतियोगिता में सिरसा शहर के सभी विद्यालयों ने भाग लिया, जिसमें श्री राम्स NSS के विद्यार्थियों ने प्रथम स्थान प्राप्त किया एवं राज्य स्तरीय
राज्य स्तरीय प्रतियोगिता जहां पूरे हरियाणा के विद्यार्थी आए हुए थे, वहां पर SRNSS के विद्यार्थियों ने द्वितीय स्थान प्राप्त किया और हम सबका नाम रोशन किया। हम सभी के लिए ये बहुत गर्व की बात है। वी आर प्राउड ऑफ यू डियर स्टूडेंट्स। हरियाणा राज्य बाल कल्याण परिषद चंडीगढ़ द्वारा इंटर स्कूल कॉम्पिटिशन्स का आयोजन कराया गया था, जिसमें हमारे विद्यार्थियों ने सोलो सिंगिंग कॉम्पिटिशन में प्रथम स्थान एवं ग्रुप सिंगिंग कॉम्पिटिशन में भी प्रथम स्थान प्राप्त किया। अब मैं विद्यालय से जुड़ी अन्य गतिविधियों के बारे में आपको बताना चाहूँगी। आपका ध्यान वापस से स्क्रीन पर लाना चाहूँगी। इन द मंथ ऑफ अप्रैल द सेशन स्टार्टेड विद क्लास रेडीनेस प्रोग्राम। इस प्रोग्राम के अंतर्गत विद्यार्थियों को फॉर्मल क्लासेस शुरू करने से पहले एक्टिविटीज़ कराई गई, जिससे कि स्टूडेंट्स एवं टीचर्स का एक अच्छा बॉन्ड एस्टेब्लिश हो सके एवं टीचर्स और स्टूडेंट्स एक दूसरे को अच्छे से समझ सकें, जान सकें। 1 मई 2022 को लेबर्स डे के रूप में मनाया गया, जिससे कि विद्यार्थियों को डिग्निटी ऑफ लेबर के बारे में बताया जा सके। 4 मई 2022 को इंटरनेशनल डांस डे के उपलक्ष्य में इंटर हाउस डांस कंपटीशन कराया गया, जिससे कि विद्यार्थियों में डांस स्किल्स के साथ साथ हेल्दी कॉम्पिटिटिव स्पिरिट भी आ सके। 7 मई को मदर्स डे, एक ऐसा दिन जिसे 365 दिन मनाया जाना चाहिए, उसे बहुत ही खूबसूरत तरीके में मनाया गया। एक मी एंड माई मॉम के इवेंट के रूप में मनाया गया, जिसमें ईव मून्स प्ले स्कूल के नन्हे मुन्ने सितारों ने अपनी ममाज के साथ खूब मस्ती की और मदर्स डे को बहुत ही खूबसूरती से मनाया। इन द मंथ ऑफ मे इन्वेस्टिचर सेरेमनी वॉज ऑल्सो स्केड्यूल्ड। इन्वेस्टिचर सेरेमनी में स्कूल कैबिनेट टीम का गठन किया गया एवं स्टूडेंट लीडर्स वोटिंग के माध्यम से चुने गए, बिकॉज टूडेज लर्नर्स आर टुमारोज लीडर्स। इन द मंथ ऑफ जून समर कैंप वॉज ऑर्गेनाइज, वेयर एक्टिविटीज लाइक कुकिंग विदाउट फायर, टेबल मैनर्स, सेल्फ क्लेनलीनेस, आर्ट एंड क्राफ्ट, पूल एक्टिविटी, स्काउट्स ट्रेनिंग एंड कोर्सेज सच एज इंग्लिश स्पीकिंग कोर्स, राइटिंग स्किल्स कोर्स, रीडिंग स्किल्स कोर्सेज वर कंडक्टेड। इसी के साथ बाल संस्कार शिविर का आयोजन भी किया गया था, जिसका मुख्य उद्देश्य था विद्यार्थियों में संस्कार का वर्धन करना, जो आजकल के समय में कम होता जा रहा है। किसी ने बहुत खूब कहा है कि अपने बच्चों को आप संस्कार दीजिए, कार वो खुद ले लेंगे, कार की जगह आप संस्कार दीजिए। मदर नेचर नर्चर्स अस विद ऑल द एसेंशियल एलिमेंट्स दैट आर नेसेसरी फॉर अस। सिमिलरली वी शुड ऑल्सो गिव बैक टू द नेचर एज मच एज वी कैन। कीपिंग दिस इन माइंड, एवरी ईयर स्टूडेंट्स ऑफ श्री राम्स कंडक्ट अ ट्री प्लांटेशन रैली। इस बार की पौधारोपण रैली में ध्यान दीजिएगा, इस बार की पौधारोपण रैली के दौरान हमारे विद्यार्थियों ने डोर टू डोर जाकर के पौधे यानी कि प्लांट्स गिफ्ट के रूप में दिए, जिससे कि उनकी प्रॉपर केयर भी हो सके एवं हम ज़्यादा से ज़्यादा पेड़ भी लगा सकें और अपनी मदर नेचर को हम जितना गिव बैक कर सकें उसमें हम थोड़ा सा अपना हिस्सा डाल सकें। इसी तरह से विद्यार्थियों ने वर्ल्ड एनवायरनमेंट डे सेलिब्रेट किया। जुलाई माह में विशेष तौर से टीचर्स एवं कैबिनेट टीम के लिए ट्रेनिंग सेशंस का आयोजन किया गया था। समय समय पर इस तरह के टीचर्स ट्रेनिंग सेशंस लगाए जाते हैं, जिससे क्वालिटी ऑफ एजुकेशन में हर रोज़ सुधार लाया जा सके। विद्यार्थियों में संस्कारों का वर्धन करने के लिए हर धार्मिक त्यौहार एवं हमारी भारतीय संस्कृति से जुड़ा हर पर्व बहुत उल्लास के साथ मनाया जाता है। आखिरकार भारतीय हैं हम, हमारे देश की खूबसूरती यही है कि यहाँ हर 2 किलोमीटर पर भाषा बदल जाती है, संस्कृति बदल जाती है, पर फिर भी हम सब एक हैं,
और इसी एकता के संदेश को हम अपने विद्यार्थियों को देना चाहते हैं। मैं कुछ चंद लाइनें पढ़ना चाहूँगी, आप मेरा साथ देंगे तो बहुत अच्छा लगेगा मुझे। खूब बहती है अमन की गंगा, आप बोलेंगे बहने दो, खूब बहती है अमन की गंगा बहने दो, मत फैलाओ देश में दंगा रहने दो, लाल हरे रंग में ना बांटो हमको, मेरे दिल में एक तिरंगा रहने दो, मेरे दिल में एक तिरंगा रहने दो। यही देशभक्ति और एकता का संदेश हमेशा हमारे विद्यार्थियों को हम सिखाना चाहते हैं। इसी को मद्देनज़र रखते हुए समय समय पर देशभक्ति यानी कि पैट्रियोटिक परफॉर्मेंसेस ऐसे कार्यक्रमों का आयोजन किया जाता है, एवं अगस्त के माह में एक कंप्लीट डेडिकेटेड वीक जिसे हम इंडिपेंडेंस वीक के रूप में मनाते हैं उसका भी आयोजन किया जाता है। अब थोड़ा सा आपका ध्यान फिर से चाहूँगी स्टेज पर, क्योंकि अब मैं बताने जा रही हूँ हमारा फ्यूचर प्लान सेशन 2022-23 में हमारी क्या अचीवमेंट्स रही, हमने क्या हासिल करा, उसके बारे में हमने अभी बात करी। आगे का फ्यूचर का प्लान, हम क्या करना चाहते हैं इस विद्यालय में, अब मैं वो बताना चाहूँगी। हमारा विज़न है कि हम विद्यालय में स्किल एजुकेशन शुरू करें, जिससे हमारे देश का भविष्य यानी कि हमारे विद्यार्थी कम से कम एक या दो स्किल्स में सक्षम हो सके, ताकि अपनी फॉर्मल एजुकेशन पूरी करने के बाद उन्हें रोज़गार की चिंता ना हो, वो नौकरी मांगने वाले ना बने बल्कि देने वाले बने। वी वॉन्ट मोर एंटरप्रेन्योर्स। दूसरा भविष्य का प्लान हमारा यह होगा कि हम स्कूल प्रांगण में आधार कोचिंग ब्रांचेस शुरू करना चाहते हैं, जिसके अंदर स्कूल ने एक न्यू दिल्ली बेस्ड एजुकेशनल कंपनी के साथ कोलैबोरेशन किया है, जिसमें कॉम्पिटिटिव एग्ज़ाम्स की तैयारी कराने के लिए विद्यार्थी स्कूल में आ सकें। हम देखते हैं कि इन कॉम्पिटिटिव एग्ज़ाम्स की तैयारी करने के लिए विद्यार्थी अपने घर से दूर जाते हैं एवं कई परेशानियों का सामना करते हैं, और वह भी बहुत ज़्यादा फीस भरकर। उस समस्या का समाधान हम करना चाहते हैं अपने विद्यालय प्रांगण में एक कॉम्पिटिटिव एग्ज़ाम्स की कोचिंग शुरू कर कर, जहाँ पर नीट जेई सीयूईटी अभी आप सबको मालूम होगा कि अभी जितने भी कॉलेजेस और यूनिवर्सिटी में एडमिशन होगा वो सीयूईटी एंट्रेंस टेस्ट, कॉमन यूनिवर्सिटी एंट्रेंस टेस्ट के द्वारा होगा, तो उसकी भी हम कोचिंग यहाँ बच्चों को देना चाहते हैं। इसी के साथ बैंकिंग आदि की कोचिंग कम से कम फीस में दी जाए एवं विद्यार्थियों को घर से दूर भी ना जाना पड़े। थैंक यू सो मच, हैव अ नाइस डे, यू हैव बीन अ लवली ऑडियंस, थैंक यू। व्हाट आर यू डूइंग निहारिका? टेकिंग ड्रीम्स, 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 ड्रीम्स एंड क्लोज योर आईज। यस, टू टेक ड्रीम वी हैव टू क्लोज योर आईज। आई थिंक यू आर नॉट राइट इन दिस वे। देन यू टेल। सपने वो नहीं होते जो बंद नैनों से देखे जाते हैं। सपने वो होते हैं जो पलके झपका कर देखे जाते हैं। सपनों को देखने के लिए आंखों का खुला रहना बहुत जरूरी है, और उन्हें पूरा करने के लिए पसीना बहाना जरूरी है। इतिहास गवाह है इस बात का, एक ताज के लिए मुमताज का मरना जरूरी है, एक ताज के लिए मुमताज का मरना जरूरी है। Let us see the same spirit in our choreography. अरे आज तो मेम साहब ने इतना काम करवाया कि पूरी बॉडी का बैंड बजा दिया। अरे मेरी तो काम करके इतनी हालत खराब हो गई कि पूछ ही मत। लगता है हमारे नसीब में सिर्फ काम करना ही लिखा है। पता नहीं हमारा सपना कब पूरा होगा। तुम्हें जिंदगी में क्या बनना है? मैं तो डॉक्टर बनूंगी। मुझे तो इंजीनियर बनना है। मैं लॉयर बनूंगी। मुझे तो प्रोफेसर बनना है। मुझे तो एयर होस्टेस बनना है। जिंदगी में कुछ भी हासिल करना इतना आसान नहीं है, उसके लिए बहुत कड़ी मेहनत करनी पड़ती है।
इम्पोर्टेंट। चलो आज से हम काम नहीं करेंगे, सिर्फ पढ़ाई करेंगे और अपना सपना पूरा करेंगे। पाने की हो आस आस, कोई अरमा हो जो खास खास, आशाएं हर कोशिश में हो बार बार, कर दरियाओं को आर पार, आशाएं तूफानों को चीर के, मंजिलों को छीन ले, सीनियर सेकेंडरी स्कूल में मना रहे हैं। और आज के इस इवेंट का, आज के इस प्रोग्राम का जो हमारा थीम है वो है लक्ष्य। वो मैं मॉर्निंग में कह रहा था, लक्ष्य ना ओझल होने पाए, कदम मिलाकर चल। स्कूल का रास्ता गया, उफ ये वेदर भी है कूल, उफ ये वेदर भी है कूल, मैम इज लिसनिंग, वी आर इन द स्कूल, लेट अस मूव टू अवर क्लास, लेट अस मूव टू अवर क्लास। इन बच्चों की हौसला अफजाई के लिए से होता है रास्ता, साथ से होता है स्कूल, से होता है रास्ता, चल मेरे संगारे, सुनो बच्चों, उठाओ बस्ता, वो देखो स्कूल का है आगे रास्ता, जो लिखता है और जो है पढ़ता, वही बच्चा तो है आगे बढ़ता। देखो सितारों से भरी, किया है वादा ये मैंने सच्चा, बनूंगा लायक, बनूंगा अच्छा, सुनो बच्चों, उठाओ बस्ता, वो देखो स्कूल का है आगे रास्ता। सहारे सबकी आंखों के तारे, तेरे ही दम से दुनिया रोशन है प्यारे, तू मेरा जीवन, तू मेरा कल है प्यारे, अब तो खेलेंगे कूदेंगे गाएंगे हम, साथ में मौज मस्ती मनाएंगे हम, हमने पढ़ जो लिया है काम पूरा किया है, अम्मी बाबा को खुश कर दिया है, माजी वाह, किया है वादा ये मैंने सच्चा, बनूंगा लायक, बनूंगा अच्छा, सुनो बच्चों, उठाओ बस्ता, वो देखो स्कूल का है आगे रास्ता,
अलग से अच्छा वैसे बच्चा वैसे प्यारा लगता है, अच्छा बच्चा प्यारा लगता है। अच्छा बच्चा क्या करता है? अच्छा बच्चा पढ़ता लिखता है। अब चलेगा तुम्हारा बहाना नहीं, ऐसा मुश्किल भी कोई ये गाना नहीं। याद कर लो अभी इसे गा दो सभी, फिर तो पढ़ना और लिखना ही होगी जिंदगी। किया है वादा ये मैंने सच्चा, बनूंगा लायक बनूंगा अच्छा। अरे हमारे साथ बच्चियां भी तो हैं। किया है वादा ये मैंने सच्चा, बनूंगी लायक करूंगी अच्छा। सुनो बच्चों उठाओ बस्ता, वो देखो स्कूल का है आगे रास्ता। जो लिखता है और जो हम पढ़ता, वही बच्चा तो है आगे बढ़ता। सुनो बच्चों उठाओ बस्ता, वो देखो स्कूल का है आगे रास्ता। जो लिखता है On the stage we can see our guests. क्योंकि स्कूल ने ऐसी एक्टिविटीज कंडक्ट करवाई हैं जो मेरा यकीन मानिए मेरे ख्याल से डिस्ट्रिक्ट के बहुत अच्छे अच्छे स्कूल्स ने भी कंडक्ट नहीं करवाई, और बच्चों को इतना अच्छा एक्सपोजर, इतना वेरिड एक्सपीरियंस। मुझे लगता है कि इसके पीछे ऑफ कोर्स देयर इज़ अ क्रिएटिव ब्रेन वर्किंग ऑफ मैडम शशि सचदेवा। यहाँ पर खड़े होकर कहा गया कि हम महिला सशक्तिकरण की एक मिसाल हैं, जैसे मैडम है, मैं हूँ, मैडम है शीला पुनिया। पर मुझे लगता है महिला सशक्तिकरण सिर्फ यहाँ तक सीमित नहीं है। मुझे लगता है आज यहाँ पे जितनी भी मदर्स बैठी हैं, अगर मदर्स अपने यहाँ से आज मैं ये मैसेज देना चाहूँगी, बींग अ मदर ऑल्सो एंड बींग अ वर्किंग वूमन ऑल्सो, कि बच्चों की ग्रोथ में, बच्चों की जर्नी में, उनकी लाइफ में जो मदर एक रोल प्ले कर सकती है, ठीक है सबके अपने अपने रोल्स होते हैं अलग अलग, बट एक मदर का रोल आई थिंक इज़ द मोस्ट इम्पॉर्टेंट। सबसे ज़्यादा जो इम्पॉर्टेंट है वो एक मदर का रोल है। अगर कल आप अपने बच्चे को सक्सेसफुल देखना चाहते हैं, ऑफकोर्स फादर्स की एक अलग जिम्मेवारी है, बट आई थिंक मदर्स, चाहे वो वर्किंग मदर्स हैं चाहे वो हाउसवाइफ्स हैं, बहुत ज़्यादा ज़रूरी है कि वो अपने बच्चों के साथ एक समय बिताएं, उनको अपनी वैल्यूज सिखाएं, अपने कल्चर से जोड़ें। क्योंकि यहाँ पर कहा गया, बहुत सही कहा गया, कि आजकल हमारे अंदर, शायद हमारी ही जनरेशन के अंदर संस्कारों की कमी हो गई है, इसीलिए आगे चलकर अब बच्चों में भी संस्कारों की कमी है। और एक पोजीशन पर बैठकर जहाँ पर हम बहुत तरह की दुनिया को देखते हैं, बहुत तरह के केसेस से डील करते हैं, मैं यही कहना चाहूँगी पेरेंट्स से स्पेशली, कि अपने बच्चों में हम लोग कहते हैं पॉजिटिव एटीट्यूड डालिए, उनको उनका इस तरह से विकास कीजिए कि वो आगे चलकर बहुत सक्सेसफुल इंसान बन सकें, बट उसके साथ साथ एक जो बहुत ज़रूरी बात है जो कि हमें बहुत सारी चीज़ों से बचाती है, वो ये है कि अपने बच्चों को नो कहना ज़रूर सिखाइए। क्योंकि वो उनको हर तरह की, चाहे वो ड्रग अब्यूज़ है, चाहे वो सेक्सुअल अब्यूज़ है, या चाहे वो डोमेस्टिक वायलेंस है, किसी भी तरह के अब्यूज़ से ज़रूर बचाएगा। तो जितना ज़रूरी ये है कि हम अपने बच्चों को एक पॉजिटिव एनवायरनमेंट दें, उतना ही ज़रूरी है कि हम उन्हें नेगेटिव एनवायरनमेंट से दूर रखने की भी हिदायत सिखाएं, कि किस तरह से हम अपने आप को बचा कर रखें। बहुत लंबा चौड़ा लेक्चर मैं नहीं दूंगी, बट मैं ये ज़रूर कहना चाहूँगी कि जितना एक स्कूल का, हम स्कूल की तरफ देखते हैं, हम एक स्कूल के एनुअल फंक्शन में आते हैं, हम स्कूल को असेस करते हैं कि हम जिस स्कूल में अपने बच्चे को पढ़ा रहे हैं वो स्कूल हमारे बच्चे को क्या देगा, बट मुझे लगता है कि जितना ज़रूरी ये है कि हम एक इंस्टीट्यूशन से लें, उतना ही ज़रूरी ये भी हो जाता है कि हम उस इंस्टीट्यूशन को उतना ही वापस दें। अपने बच्चों को सिखाइए कि आप स्कूल के, तो हम लोग स्कूल पर बहुत रिस्पॉन्सिबिलिटी डालते हैं, टीचर्स पर बहुत रिस्पॉन्सिबिलिटी डालते हैं, बट इट इज़ आर रिस्पॉन्सिबिलिटी ऑल्सो कि हम अपने स्कूल को आगे लेकर जाएं।
यू शुड फेयर बेटर इन योर रिजल्ट्स. अपने आपके मेरे ख्याल से अगर किसी भी स्कूल का जो फर्स्ट असेसमेंट है वो उसका रिजल्ट है, और रिजल्ट टीचर्स के साथ साथ पेरेंट्स और बच्चों की इक्वल जिम्मेवारी है. सो प्लीज़ अगर आज स्कूल आपको कुछ दे रहा है, मेक इट अ प्रॉमिस. मेरे को लगता है किसी भी स्कूल का एनुअल फंक्शन करवाने का एक सबसे बड़ा लक्ष्य तब सफल होता है जब हम यहाँ से ये लेकर जाएं कि आज स्कूल ने हमें अपनी चीज अपना रिप्रेजेंटेशन दिया है कि वी हैव डन दिस फॉर यू. हम यहाँ से लेकर जाएं कि इन दो तीन महीनों में आने वालों में हम क्या वापस दे सकते हैं स्कूल को, उसके लिए हम मेहनत करें. राइट. सो आई थिंक आई हैव डिलीवर्ड माई मैसेज. हर तरह के अब्यूज से दूर रहिए, खासकर नशा आजकल हमारे डिस्ट्रिक्ट में बहुत ज़्यादा फैला हुआ है. मैं पेरेंट्स की आई थिंक मेरे ख्याल से पेरेंट्स की बहुत ज़्यादा अहम भूमिका है अपने बच्चों को हर कदम पर ये सिखाने की कि किस तरह से अपने आप को अब्यूज़ से बचाएं, हर तरह की अब्यूज़ से बचाएं, और किस तरह से हम उनके अंदर संस्कार डालें वो पेरेंट्स और टीचर्स की इक्वल जिम्मेवारी है. तो आज हम यहाँ से ये लेकर जाएं मैसेज कि स्कूल के साथ साथ हमारे ऊपर भी इक्वल रिस्पॉन्सिबिलिटी है कि कल हम अपने बच्चों को क्या बनाना चाहते हैं. और हाँ, एक अच्छा इंसान, एक संस्कारी इंसान बनाएंगे तो ऑटोमेटिकली सक्सेसफुल तो वो खुद ही हो जाएंगे. विद दिस मैसेज, थैंक यू ऑल. थैंक यू सो मच. थैंक यू मैम. यू ब्लेस्ड अस विद योर थॉटफुल थॉट्स. आओ नाटक देख, पीछे वाले आगे आओ, आगे वाले बैठ जाओ, पीछे वाले आगे आओ, आगे वाले बैठ जाओ, पीछे वाले आगे आओ, आगे वाले बैठ जाओ. अच्छा, तो आज यहाँ पर नाटक हो रहा है. लेट मी गेस, इस नाटक का टॉपिक तो पक्का करप्शन ही होगा. नहीं, नाटक का टॉपिक पक्का इलेक्शन ही होगा. नहीं, फिर तो पक्का इस नाटक का टॉपिक महंगाई पर ही होगा. नहीं, फिर तो ये पक्का किसी सरकार के मुद्दे पे ही होगा. नहीं, इलेक्शन ना करप्शन ना इन्फ्लेशन, ये नाटक है टू सक्सेस पर. एजुकेशन यानी शिक्षा. एजुकेशन पर तो हमारे स्कूल में राइटिंग कंपटीशन भी हुआ था, उसमें तो हम अव्वल आए हैं. अव्वल? ये अव्वल क्या होता है? अरे मेरे हिंदुस्तानी शेक्सपियर, अव्वल मतलब फर्स्ट. लगता है तुम भी इंग्लिश मीडियम स्कूल में पढ़ते हो. यस, आई एम प्राउड टू रीड इन इंग्लिश मीडियम स्कूल. वाह मेरे भगवान, कहने को तो हिंदी हमारी मातृभाषा कहलाती है, पर आलम तो देखो यही ठीक से समझ नहीं आती है. मुद्दा इंग्लिश मीडियम को ऊपर और हिंदी मीडियम को नीचे लाने का नहीं है. अगर एक ही माँ अपने जन्म में दो बच्चों की ठीक से भाषा भी ना समझ पाए, ये एग्जांपल तो कुछ ऐसा हुआ. पहले तो हमने सोचा था इस नाटक को 100% हिंदी में ही करेंगे. कोई कुछ भी सोचे, हम किसी की सोच से नहीं डरते. पर फिर मुद्दा तो संदेश पहुँचाने का था. हाँ तो मेहरबान साहेबान कदरदार, अगर आपको हमारे नाटक की चंद लाइनें पसंद आ जाए तो हमारा हौसला बढ़ाने के लिए तालियां बजा दीजिएगा. तो हम बात कर रहे थे एजुकेशन टू सक्सेस, और इसे समझने के लिए हम दिखाते हैं कहानी. लाइट्स, कैमरा, एक्शन. अरे बधाई हो बेटा हुआ है. अरे देखो जरा इसके यहाँ की बिल्कुल मम्मा पर गई है. बिल ध्यान से देखो, इसी आते हैं उसी मम्मी आशी है. दिखता तो बिल्कुल हीरो जैसा है. लगता है बड़े होकर हीरो ही बनेगा. नहीं, इंजीनियर का बेटा है, इंजीनियर ही बनेगा. विलन बनेगा. इंजीनियर बनेगा. विलन बनेगा. इंजीनियर बनेगा. तू हीरो बनेगा या कुछ और बनेगा. इंजीनियर की औलाद है, इंजीनियर बनेगा. तू हीरो बनेगा या कुछ और बनेगा.
अरे आगे क्या हुआ बबुआ? लो फिर खुद ही देख लो। पंडित जी भी आ गए। पंडित जी नमस्ते। नमस्ते। मैंने आपको मुन्ना की कुंडली देखने के लिए दी, वो बड़ा होकर क्या बनेगा कुछ बताइए तो सही। हाँ हाथ देख कर आया हूँ, हाथ की लकीरें बताती है कि बड़ा होकर खेल कूद में खूब तरक्की करेगा। खेलों में क्या रखा है, उसे तो मेरी तरह एक सक्सेसफुल इंजीनियर ही बनना पड़ेगा। सुना नहीं आपने, खेलोगे कूदोगे तो हो जाओगे खराब, पढ़ोगे लिखोगे तो बनोगे नवाब। खेलोगे कूदोगे तो हो जाओगे खराब, पढ़ोगे लिखोगे तो बनोगे नवाब। ऐसे कैसे, खेलोगे कूदोगे हो जाओगे खराब, मैं कहती बच्चों को खेलने देना चाहिए। आजकल सोशल मीडिया के जमाने में बच्चे फोन पे चिपके रहते हैं। अरे सब छोड़ो, आगे पहले ये तो बताओ आगे क्या होना था। मुन्ने का होगा स्कूल में एडमिशन और सारी कायनात लगी उसे इंजीनियर बनाने के मिशन पर। लेकिन उसके मन में तो कुछ और ही रहा था खनक। देखिए क्या हुआ जब उसके पिता को लगी भनक। पापा पापा मैं म्यूजिक कंपटीशन में फर्स्ट आया हूँ। शाबाश मेरे बेटे, बता तुझे क्या चाहिए, इंसाइक्लोपीडिया चाहिए, ग्लोब चाहिए या फिर डिक्शनरी? तुझे इनमें से जो भी चाहिए मैं तुझे ला के दूंगा। पापा मुझे इनमें से कुछ नहीं चाहिए, मुझे एक म्यूजिक इंस्ट्रूमेंट चाहिए। अच्छा, अब साहब जादे को म्यूजिक इंस्ट्रूमेंट चाहिए, हमारा घर घर ना रहेगा, म्यूजिक स्टूडियो बन जाएगा। ऐसा मारूंगा कि पुर्जा म्यूजिक की तरह बजने लगेगा। अपने कमरे में जाके पढ़ाई करो। क्यों हो रही है हमेशा दीदी नाइंसाफी, एक म्यूजिक इंस्ट्रूमेंट क्यों नहीं है, सक्सेस होने के लिए काफी। बड़ा आए थे म्यूजिक में फर्स्ट पर भूल गए इंजीनियर भी तो बनना था मस्ट। अरे आगे क्या होगा ये तो बताओ। मुन्ना अपने आप में सिमट कर रह गया, उसका आत्मविश्वास जाने कहां बह गया, जाने कहां बह गया। छोटी सी उम्र में ही उस पर लग गई हजार पाबंदियां, दूसरों का लक्ष्य पूरा करने के लिए करनी पड़ी उसे रजामंदियां, रजामंदियां। उससे मन में तो है दीदाना बस चाहिए। ये क्या हुआ, चन्न से टूटे कोई सपना, जग सुना सुना लागे, जग सुना सुना कोई रहे ना जब अपना, जग सुना सुना लागे, जग सुना सुना लागे रे। फिर तो उसके मार्क्स भी कम आते होंगे। बिल्कुल, फिर तो उसको खेलने कूदने भी देते होंगे। बिल्कुल, फिर तो उसे पीडीएम वाले दिन डर भी लगता होगा। बिल्कुल, फिर तो पीटीएम वाले दिन पेरेंट्स और टीचर बातें भी गलत होएंगे। बिल्कुल, चलो चलकर देखते हैं वह क्या बातें कर रहे हैं। नमस्ते सर। नमस्ते जी, नमस्ते। इस बार मुन्ने का मार्क्स खास नहीं आए। हमने तो इसे अपनी तरफ से अच्छी तरह पढ़ाया था, इसकी 3 घंटे की बैकअप क्लासेस भी ली थी। जब बच्चा स्कूल में आ जाता है जिम्मेदार तो आपकी होती है। जब आपको पता है कि आपका बच्चा वीक है तो आपको इसे ट्यूशन लगानी चाहिए। हमें पता था ये सारी अंजाम हम पर ही आएगा, इसलिए हमने पहले से इसको कोचिंग पर लगा रखा है। तो यही रीजन है फेल होने का, या तो इसे इंजीनियर बनने का कोर्स करवाओ या फिर स्कूल की पढ़ाई करवाओ। जब सारे बच्चे पास होने की खुशी मना रहे थे तब बेचारा मुन्ना फेल होने का गम मना रहा था और उसके मन में एक ही गाना बज रहा था, ये क्या हुआ, कैसे हुआ, क्यों हुआ, कब हुआ, जब हुआ, अब छोड़ो ना, ये क्या हुआ। गौर, अरे आप कहना क्या चाहते हो, क्या कम पढ़े हुए व्यक्ति कभी सफल हो पाए हैं? गलियों में क्रिकेट खेलने वाला विराट कोहली आज इंडियन क्रिकेट टीम का प्लेयर है। मोटिवेशनल स्पीकर संदीप महेश्वरी का नाम नहीं सुना आपने? वो एक एक मीटिंग के 2-2 लाख रुपए लेता है। आपने आरजे नावेद का नाम तो सुना ही होगा, रेडियो पे उसके नाम चलते हैं। आप
आपने आलिया भट्ट का नाम तो सुना ही होगा, छोटी सी उम्र में बहुत नाम कमाया है। इच्छाएं तो बहुत है, चेंज तो बहुत लाना है, आज के लिए इतना ही काफी है, फंक्शन को आगे भी तो बढ़ाना है। अरे तो हम कौन सच का एकता कपूर कितना हजार एपिसोड करने आए हैं, हमारा आज का मैसेज तो इतना ही था। लव योर फैमिली, वर्क सुपर हार्ड, लिव योर पैशन। धन्यवाद। पर इनके लिए जोरदार तालियां। आजा जिंद शामी आने के तले है, आजा जरी वाले नीले आसमाने के तले है। जय हो, जय हो। आजा आजा जिंद शामी आने के तले है, आजा जरी वाले नीले आसमाने के तले है। से उड़ा दी गिन गिन तारे, मैंने उंगली जलाई है। अच्छा फंक्शन हुआ है ये, और इसका नाम भी बहुत खूबसूरत है, लक्ष्य। तो मैडम जो हैं वो इस चीज़ को लेके चल रही हैं,
और जितनी भी एक्टिविटीज़ हमने यहाँ देखी हैं, जितना बड़ा ये फंक्शन देखा है, तो ऑलराउंडर हैं मैम और 2017 से बाद हमारे संपर्क में ज़्यादा रही हैं और पेरेंट्स से कुछ बातें करना चाहते हैं। आपके बच्चों ने बहुत अच्छी परफॉर्मेंस दी है और बहुत अच्छा ये फंक्शन गया है, तो कुछ बातें आपके साथ, और पहला मौका मिला है तो सोचते हैं अपने दिल की कहकर जाएं। तो जो बच्चे आज पढ़ रहे हैं, जो इनका थीम रहा है, सबसे पहले हम यही कहना चाहते हैं कि आप बच्चों को ये बताएं कि उन पर कभी किसी बात का दबाव मत डालें। जो वो बनना चाहते हैं, पहले आप उनसे पूछें कि आप क्या बनना चाहते हो। अब ये भी बात आ रही थी फंक्शन में कि बच्चे जो हैं अबव द 95%, अबव द 90%, नो नो। अगर आपका बच्चा 80% है और जो श्री राम सतलुज पब्लिक स्कूल में सिखाया जा रहा है, और बच्चा अगर ऑलराउंडर है, तो वो 95% से भी ऊपर का बच्चा है। सो द क्वेश्चन इज, डोंट प्रेशराइज योर चिल्ड्रेन, डोंट प्रेशराइज द स्टूडेंट्स। अपने बच्चों पे कभी दबाव मत डालें कि आपको डॉक्टर इंजीनियर ही बनना है। आप अपने बच्चों पे इस बात का दबाव मत ये डालें कि आप बनना क्या चाहते हो, उनकी रुचि को लेकर चलो। और सबसे बड़ी बात, जितने भी पेरेंट्स यहाँ बैठे हैं, हम कहते हैं वो हाथ खड़ा करके हमसे वादा करें कि वो अपने बच्चों को कम से कम रोज़ 2 घंटे ज़रूर टाइम देंगे। क्या आप हाथ खड़ा करेंगे जी? मुझे बड़ी खुशी है कि आप मेरा साथ दे रहे हैं। तो आप अपने बच्चों के बीच में 2 घंटे बैठें और शाम को 6 से 8 डिजिटल फास्टिंग करें। आपके मोबाइल 2 घंटे के लिए बंद हो जाने चाहिए। वो टाइम आप अपने बच्चों को दें, वो टाइम आप अपने बच्चों को दें। अगर आप अपने टाइम बच्चों को नहीं दे पा रहे हैं, तो इसका मतलब एक प्रॉब्लम आपके सामने आ रही है। हमारी एजुकेशन रिसर्च ये कहती है कि बच्चा क्लास में भी 15 मिनट से ज़्यादा नहीं रहता। आप पूछेंगे आप ये कैसे कह रहे हैं? यहाँ पे पढ़ाने वाले भी मेरे समक्ष हैं और यहाँ पे पेरेंट्स भी हमारे समक्ष हैं और बच्चे भी हमारे समक्ष हैं कि बच्चा 15 मिनट के बाद क्लास से बाहर निकल जाता है। ये सोचता है घर में सब्जी क्या बनी होगी, आज घर जाके टीवी में सीरियल कौन सा देखना है। तो मनोविज्ञान कहती है कि ब्रेन को स्टेबल कैसे किया जाए। इसको एकांत में बच्चा आपका जब आपके साथ 2 घंटे बैठेगा रात को, तो आप उसके साथ बात कर सकते हो कि उसकी किस विषय में रुचि है, उसको स्कूल में समस्या क्या है, वो स्कूल से क्या सीख के आता है। हम अपना दायित्व तो बहुत अच्छी तरह से निभा रहे हैं, पर थोड़ा सा और निभा देना चाहिए। वो कैसे निभेगा कि हमें अपने बच्चों के साथ बैठ के ये ज़रूर एक मंथन करना चाहिए कि वो क्या चाहते हैं। पेरेंट्स बन के बच्चों से बात ना करें, पेरेंट्स बच्चों के दोस्त बन के बच्चों से बात करें, तो वो जो चीज़ें बाहर निकल कर आएंगी वो बहुत खूबसूरत होंगी। और सबसे बड़ी बात होती है कि बच्चों में संस्कार कैसे भरें, संस्कार कैसे भरें। मान लीजिए आपके बच्चे का जन्मदिन है और आप उसको सेलिब्रेट करना चाहते हैं, तो अपने बच्चों को हमारे स्कूल में कैसे सेलिब्रेट होता है कि जो जिस बच्चे का बर्थडे है उसको, या तो वो बच्चा, जो बच्चे गरीब हैं उनको कॉपी पेंसिल लेके देता है, उनको ब्लेजर्स लेके देता है, या अच्छे पेरेंट्स जो हैं वो गौशाला में लेकर चले जाते हैं या कुष्ठ आश्रम में लेके चले जाते हैं। असल रियल ह्यूमैनिटी का पाठ भी आप अपने बच्चों को ज़रूर पढ़ाएं कि मानवता क्या होती है। अपने लिए हर कोई जीता है, समाज के लिए जीना, दूसरों के लिए जीना, ये सबसे बड़ी मानवता है। दूसरों की खुशियों में अपनी खुशियाँ देखना, ये सबसे बड़ी मानवता है। हम खुद तो बहुत अच्छे हैं, हमारे पास सब कुछ है, पर अगर आपको लगता है किसी तन पे कोई ठिठुर रहा है, किसको सर्दी लग रही है, और आपने उस गरीब को एक ब्लेजर लेके दे दिया, एक कोट लेके दे दिया, तो उस दिन आपने सबसे बड़ी खुशी को हासिल कर लिया। क्योंकि आप अपने लिए नहीं, दूसरों के लिए जीना सीखो, ये इंसानियत कहती है। और बच्चों को पढ़ाना चाहते हो, बच्चों पे प्रेशर मत बिल्टअप करो, ये मत करो। आप कहते हो मैंने ट्यूशन रख दी, आप कहते हो मैंने अपने बच्चे को एकेडमी में भेज दिया, आप कहते हो मैंने बच्चे की ट्यूशन्स लगा दी। नहीं, इस श्रीराम सतलुज स्कूल में जितने भी टीचर हैं, अगर वो अपने बच्चों को यहाँ पे पढ़ा रहे हैं और उनके टीचर अगर ईमानदारी से पढ़ा रहे हैं, तो टीचर अपने आप में एक कोचिंग सेंटर है, एक ट्यूशन है, एक एकेडमी सेंटर है। तो आप इस बात को बिल्कुल भूल जाएं कि अगर वो स्कूल में पढ़ के जा रहा है, अगर वो श्रीराम स्कूल में अपने टीचर्स पूरी क्वालिफिकेशन के बाद बच्चों को पढ़ा रहे हैं, तो बच्चे का ट्यूचर ही उसकी एकेडमी है, उसका ट्यूशन सेंटर है। बाद में पैसे खर्चने के लिए बाहर मत जाएं।
तो क्वेश्चन है कि प्रैक्टिकली जिंदगी में स्कूल में 30 साल बच्चों के बीच में बिताए हमने, टीचर प्रिंसिपल एडमिनिस्ट्रेशन हमारी दुनिया हमारे बच्चे हैं और हम बच्चों में ही ज़्यादा रहते हैं और बच्चों को देखते हैं बच्चे क्या चाहते हैं। तो बच्चे आजकल क्या है, बच्चों का और पेरेंट्स का एक गैप बढ़ रहा है। वो गैप क्यों बढ़ रहा है, क्योंकि आपके पास बहुत अच्छा एक डिवाइस है जिसका नाम है मोबाइल। तो कुछ आप भी उससे कटें, कुछ अपने बच्चों को भी उससे काटें और एक अच्छी शिक्षा प्रदान करें, अपने बच्चों को संस्कारी बनाएं और उनमें ये भावना कूट कूट के भरें कि हमें इंसानियत की सेवा करनी है। और वो सेवा करनी कैसे है, जब आप अपनी खुशियां दूसरों में ढूंढ लोगे तो समझो आपका बच्चा संस्कारी बन गया। तो मैडम ने पहली बार मौका दिया, फिर बच्चे आ जाते हैं कि प्लस टू के बाद कैरियर काउंसलिंग करनी है। तो मैडम से मैंने कहा कि आपके स्कूल में कैरियर काउंसलिंग का वर्कशॉप हम लेंगे और बच्चों को बताएंगे कि प्लस टू के बाद बच्चे किस किस उसमें जा सकते हैं फील्ड्स में। सिर्फ डॉक्टर इंजीनियर का फील्ड नहीं है, बहुत सारे फील्ड्स हैं जिसमें आपके बच्चे जा सकते हैं। कई बार प्रॉपर दिशा निर्देश नहीं मिलता, बीए फाइनल बच्चा कर लेता है 90% 100%, तो सुनते हैं माँ बाप ने शादी कर दी बच्ची की, क्योंकि वो बच्ची गांव में रहती थी। और यही अगर दिशा निर्देश हम स्कूल के पेरेंट्स या एडमिनिस्ट्रेटर उन बच्चों को बता दें कि प्लस टू के बाद आप क्या क्या कर सकते हो, तो बच्चा अपने आप ही आगे निकलेगा। और बहुत खुशी है यहाँ पर आकर। और सबसे बड़ी बात कि मैंने एक ब्लॉग बनाया है जिसका नाम है टच हाइट्स, उसको 1.5 लाख बच्चे देखते हैं। कितने बच्चे देखते हैं जी, 1.5 लाख। तो आप भी अपने बच्चों को दिखाएं, क्योंकि नाउ द क्वेश्चन इज आफ्टर पासिंग 30 ईयर्स, व्हाट इज द फ्यूचर ऑफ एन एजुकेशन, हमारी शिक्षा नीति का फ्यूचर क्या है, कहाँ जा रहे हैं हम लोग। हम देखते हैं कॉमन एंट्रेंस टेस्ट में हमारी ड्यूटी है, एचटेट में हमारी ड्यूटी है, तो हम सोचते हैं हम जो पढ़ा रहे हैं उतना नहीं पढ़ा पाते जितना हमें बच्चों को देना चाहिए। तो इसी को लेते हुए हमने टच हाइट्स का निर्माण किया। उसको आप जब जाके देखेंगे और आपका बच्चा touchheights.com को देखेगा, फ्री ऑफ कॉस्ट एक समाज सेवा की है मैंने एजुकेशन के लिए, कि आप अपने बच्चों को दिखाएं। वहाँ करंट अफेयर्स हैं, वहाँ न्यूज़ है, वहाँ पे हर चीज़ है जो आपका बच्चा देख सकता है। तो कई बार होती है कि हम पब्लिक में ये बात नहीं कह पाते, और सारे फंक्शन का श्रेय और सारे फंक्शन की बधाई मैं मिस्टर सचदेवा जी को, मैडम शशि मैम को, कि आपका फंक्शन बहुत अच्छा था। और हमारी दुआएं हैं कि हमने मैम को आज कह दिया कि आप अगर इसी लगन से काम कर रही हैं तो ये स्कूल एक दिन छोटा पड़ जाएगा और बच्चे ज़्यादा आ जाएंगे और आप नहीं संभाल पाएंगी, क्योंकि आपका अथक परिश्रम 35 साल से चल रहा है। और टीचर अपने बच्चों से ज़्यादा, एडमिनिस्ट्रेटर अपने बच्चों से ज़्यादा अपने स्कूल के बच्चों में देखता है कि मेरे बच्चे क्या बनेंगे, मेरे बच्चों का भविष्य क्या होगा। तो आखिर में मैं मैडम को बधाई देते हुए कि इनका बहुत एक सक्सेसफुल फंक्शन रहा है, और भगवान से दुआ करते हुए कि ये दिन दुगनी रात चौगनी तरक्की करें। सो थैंक यू सो मच मैम, थैंक यू सो मच मैम फॉर ऑल ऑफ यू। वैसे तो मैडम शीला पुनिया जी ने आपको सारा सार बता ही दिया है। मैं आप लोगों का ज़्यादा वक्त ना लेते हुए इतना ज़रूर कहना चाहूँगी कि जो बच्चों ने यहाँ पर एक्सप्रेस की हैं अपनी फीलिंग्स, वो कई बार हम पेरेंट्स समझ नहीं पाते हैं उनका क्या पैशन है। क्योंकि आप देखिए कि अगर किसी बच्चे का, जैसा कि उन्होंने दिखाया कि म्यूज़िक में पैशन है और उसको हम इंजीनियर बना दें, तो हो सकता है आपके अथक प्रयास से या वो डेडिकेशन से बन जाए, लेकिन वो इतना इंजॉय अपनी लाइफ को नहीं कर पाएगा। तो वाकई आप उन बच्चों का पैशन ज़रूर देखें, अपनी डॉक्टर इंजीनियर या कोई भी चीज़ उन पर ना थोपें। लेकिन यहीं पे साथ के साथ मैं बच्चों को भी ये कहना चाहूँगी, जो आज का चलन बन गया है कि पेरेंट्स की बात को काटना, आपको नहीं मालूम हमें ऐसा होता है, आज के टाइम में ऐसा है, वो बच्चों उनका एक्सपीरियंस बोलता है, तो अपने पेरेंट्स का भी ज़रूर कहना माने, क्योंकि उनसे अच्छा कोई दोस्त कोई वेल विशर नहीं हो सकता। या तो टीचर्स या फिर पेरेंट्स ही सिर्फ ऐसे होते हैं जो हमेशा अपने बच्चे का
भला चाहते हैं और अपने से ऊपर अपने बच्चे को देखना चाहते हैं, सिर्फ टीचर्स और पेरेंट्स, बाकी सब दिखावा होता है, चाहे आपके फ्रेंड्स हैं चाहे कुछ भी हैं, लेकिन जो असली प्यार, असली जो वो चाहते हैं बनना आपका, तो वो सिर्फ पेरेंट्स और टीचर्स होते हैं। तो उनका कहना टीचर्स का और पेरेंट्स का ज़रूर माने। बाकी मैं सचदेवा सर और मैडम शशि सचदेवा जी का बहुत बहुत धन्यवाद करना चाहूँगी, उन्होंने हमें यहाँ पर अपॉर्चुनिटी दी आने की। और एक ऐसा फंक्शन, सफल फंक्शन जिसे कहना चाहिए, छोटे से छोटे बच्चों का, बड़ों का, बहुत अच्छा उन्होंने एक्सप्रेस किया, बहुत अच्छा उनका हार्ड वर्क इसमें नज़र आ रहा था। थैंक यू सो मच, थैंक यू मैम। मैं जट्टी पंजाब दी, मेरे पैरा हेठ पुचाल, दो पैर पावे कट तुरना, पर तुरना मड़क दे नाल, पर तुरना मड़क दे नाल। एक रोई सी ती पंजाब दी, तू लिख लिख मारे वैन, अत लखां धीआं रोंदियां, तैनू वारे शानू कैन, तैनू वारे शानू कैन। पंजाबी विरसा लुट के लै गया वेस्टर्न डांस, पर नवे साल दा पहला फंक्शन असी मनाउणा गीते बोलियां नाल। सो ऐसे नाल असी पेश करन जा रहे हां पंजाब दी आन बान शान, गिद्दा गिद्दा गिद्दा। Thank you.
हमारे एलुमनी मिस्टर हिमांशु गखड़ जी की माता श्री श्रीमती सुरेश रानी जी ने खुश होकर के सहयोग राशि 1100 रुपये दिए हैं। हम उनका धन्यवाद करते हैं। थैंक यू सो मच मैम। एक बार जोरदार तालियों के साथ इन इनोवेटर्स का हम स्वागत करते हैं, जोरदार 100% वाली। माना जाता है कि मानव की उत्पत्ति वानरों से हुई। इसके बाद मानव के कई रूप बदले और समय का चक्र चलता रहा और धीरे धीरे मानव ने अपने जीवन को व्यतीत करने के लिए कई आविष्कार भी किए, जैसे पत्थरों से आग जलाना और पत्थरों से शस्त्र बनाना और आपस में बातचीत करना भी सीख लिया था। धीरे धीरे बुद्धि बढ़ती रही और मानव का ज्ञान विज्ञान का वर्धन होता रहा और फिर हम शहर और सभ्यताओं के बीच बढ़ते रहे, अनेकों आविष्कार भी किए और स्टोन एज से स्टीम इंजन तक का सफर तय किया। और आज जब हम 21वीं सदी में हैं, आज मानव ने अपने ज्ञान विज्ञान से हर वो आविष्कार कर लिया है जिससे उसे सुख सुविधा हो। कंप्यूटर से लेकर मोबाइल फोन तक, ब्लैक एंड व्हाइट प्रिंटर से लेकर 3D प्रिंटर तक, ड्रोन से लेकर स्पेसशिप तक, हमने आज इतनी तरक्की कर ली है कि आज हमारे स्कूलों के नन्हे मुन्ने बच्चे भी विज्ञान और तकनीकी ज्ञान का इस्तेमाल कर रहे हैं और विद्यालयों में हर रोज कुछ ना कुछ नया आविष्कार कर रहे हैं। आइए देखते हैं इसकी एक झलक। गुड मॉर्निंग टीचर। गुड मॉर्निंग स्टूडेंट्स, सिट डाउन। आज सभी आप एक मैजिक देखेंगे। यस मैम। चलिए तो सभी मैजिक के लिए रेडी हो जाइए। आप देखिए ये ग्लो कर गया। यस मैम। क्या मैंने इसे किसी चीज से कनेक्ट किया हुआ है? नो मैम। विदाउट कनेक्शन भी ग्लो कर रहा है, ये आज का हमारा मैजिक है। ये नहीं पूछेंगे आप ये हो कैसे गया? मैम ये विदाउट कनेक्शन कैसे हो रहा है? विदाउट कनेक्शन भी हम किसी चीज को ग्लो कर सकते हैं। इसमें बहुत सारे कंसेप्ट हैं, बट हम पढ़ रहे हैं इलेक्ट्रोमैग्नेटिक इंडक्शन। चाहे बच्चों के स्कूल में इस तरह के प्रोजेक्ट्स हो, कोई प्रोटोटाइप हो या हमारे घर के रोजमर्रा में इस्तेमाल आने वाले टीवी फ्रिज इत्यादि हो, सभी में साइंस एंड टेक्नोलॉजी का बहुत बड़ा हाथ है। मम्मा मम्मा देखो अब मैं घर आ गई, अब मैं टीवी देखूंगी। बेटा पहले कपड़े चेंज कर लो, फ्रेश हो जाओ, फिर देख लेना। नहीं मम्मा मुझे अभी देखने दो ना प्लीज। साथियों आज रात 12 बजे से पूरे देश में, संपूर्ण देश में संपूर्ण लॉकडाउन होने जा रहा है। ओ यस, अब तो कितनी सारी हॉलीडेज हो गई। मैं सोऊंगी, आराम से उठूंगी, खाऊंगी पीऊंगी, बहुत सारा खेलूंगी, फोन देखूंगी, टीवी देखूंगी और फुल एंजॉय करूंगी। हेलो। हेलो, आप कितनी देर में आ रहे हैं? हम इंतजार कर रहे हैं। एक सैड न्यूज है, मुझे अभी पता लगा है कि मैं किसी कोविड पॉजिटिव के कॉन्टेक्ट में आ गया हूँ, तो मुझे होम आइसोलेट होना होगा। तुम प्लीज एक अलग रूम में सब अरेंज कर दो। ओह नो, ये क्या हो गया? आप आ जाइए, मैं सब अरेंज करके रखती हूँ। मुझे लग रहा है कि अब मैं नहीं बचूंगा। आप इतना नेगेटिव मत सोचिए, सब ठीक हो जाएगा। पर मैं 14 दिन इस बंद कमरे में क्या करूँगा? आप इतने टैलेंटेड इंजीनियर हो, आप कुछ ना कुछ इन्वेंट कर सकते हो। क्यों ना आप ऐसा कुछ इन्वेंट करो जो सोसाइटी के काम आ सके। चलो मैं ट्राई करता हूँ। 14 दिन के बाद जब आइसोलेशन पीरियड खत्म हुआ, अरे देखो मैंने एक ऐसी चीज इन्वेंट किया है जो सभी डॉक्टर और नर्सेज के काम आ जाए। अरे क्या इन्वेंट करा है आप, जरा दिखाओ तो। मैंने एक ऐसा फैन इन्वेंट किया है जो PPE किट में फिट हो जाएगा और डॉक्टर और नर्सेज के काम आएगा और उनको गर्मी से बचाएगा। मुझे पूरा विश्वास था कि आप हमारी सोसाइटी के लिए कुछ न कुछ नया इन्वेंट कर लोगे। हालांकि कोरोना वायरस से लड़ना बहुत मुश्किल था, पर वहां भी हमारे वैज्ञानिकों ने हार नहीं मानी। फिर चाहे वो वैक्सीन की बात हो, हमारे फ्रंटलाइन वॉरियर्स के लिए PPE किट्स की बात हो या फिर वेंटिलेटर्स हो, हर क्षेत्र में साइंस एंड टेक्नोलॉजी की वजह से हम आज इतने विकसित हुए हैं कि हम कोरोना जैसी महामारी से भी लड़ पाए हैं। सभी देशवासियों के लिए भारत सरकार ही
मुफ्त वैक्सीन उपलब्ध करवाएगी। 21 जून सोमवार से देश के हर राज्य में 18 वर्ष से ऊपर की उम्र के सभी नागरिकों के लिए भारत सरकार राज्यों को मुफ्त वैक्सीन मुहैया कराएगी। आइए बैठिए, अपना आधार कार्ड दीजिए। लो जी, आपका रजिस्ट्रेशन हो गया है, अब आप जाकर वैक्सीन लगवा सकते हैं। आइए यहाँ बैठिए। आई मेरे को टीका मत लगाओ। बस बस हो गया। हमने आज इतनी तरक्की कर ली है कि COVID-19 से लड़ने के लिए जो वैक्सीन की जरूरत थी उसका आविष्कार सबसे पहले हमारे देश में हुआ, और ये बहुत ही गर्व की बात है कि ना केवल हमने अपने देश में बल्कि विदेश में भी लोगों को वैक्सीन पहुंचाई, और साथ ही साथ में आज की तारीख तक हमने 200 करोड़ वैक्सीन पूरी कर ली हैं। और साथ में जब लॉकडाउन के दौरान हम घर में थे तब भी हमारे काम, बच्चों की पढ़ाई कुछ भी नहीं रुका, यह सब साइंस एंड टेक्नोलॉजी की वजह से मुमकिन हुआ है। जब बच्चे घर में थे तो उनके टीचर्स ने ऑनलाइन क्लासेस के द्वारा उन्हें पढ़ाया, और उसमें क्या हुआ आइए देखते हैं। गुड मॉर्निंग स्टूडेंट्स, टर्न योर कैमरा ऑन एंड म्यूट योर माइक। जैसा कि आप जानते हैं, लॉकडाउन के चलते हम टिंकरिंग लैब में नहीं जा सकते, तो वर्चुअली ही हम आज प्रोजेक्ट बनाएंगे स्मार्ट डस्टबिन। एक्सक्यूज मी मैम, मेरे फोन में नेटवर्क कम आ रहा है, मे आई लीव दिस क्लास? ओके बेटा, यू मे लीव द क्लास, बट कल से अपना नेटवर्क ठीक रखना, किसी वाईफाई कनेक्शन से कनेक्ट कर लेना। यस, मैंने मैम को तो कह दिया कि मेरे फोन में नहीं नेटवर्क आ रहा है, लेकिन मेरे फोन में तो फुल नेटवर्क आ रहा है। अब मैं खेलूंगा ऑनलाइन गेम। देखो बेटा, आज हम बनाएंगे स्मार्ट डस्टबिन जो ऑटोमेटिकली सेंसर की हेल्प से खुलता और बंद होता है। इसका फायदा ये है कि हम कोरोना वायरस और दूसरे बैक्टीरिया और वायरसेस से भी बच सकते हैं। ऑटोमेटिकली बंद होने का मतलब क्या है, अगर हम कोई गार्बेज डस्टबिन के पास लेकर जाते हैं तो ऑटोमेटिकली डस्टबिन खुल जाएगा, और जैसे ही गार्बेज अंदर जाएगा ऑटोमेटिकली डस्टबिन बंद हो जाएगा। जहाँ साइंस एंड टेक्नोलॉजी की मदद से एक टीचर अपने बच्चों को आविष्कार करना सिखा रहा था और कुछ बच्चे बहुत ही लगन के साथ उसे सीख रहे थे, वहाँ कुछ ऐसे भी बच्चे थे जो साइंस एंड टेक्नोलॉजी का गलत इस्तेमाल कर रहे थे, अपना समय और सेहत दोनों खराब कर रहे थे। बेटा, ओ बेटा, जरा एक गिलास पानी देना। दादी मैं नहीं दे रहा। बेटा दे दे, मुझे दवाई लेनी है। दादी मैं गेम खेल रहा हूँ, अभी नहीं दे सकता, खुद लेना ना। आ मम्मी, मेरी आईज में भी बहुत दर्द हो रहा है, सर में भी बहुत ज्यादा दर्द हो रहा है। अरे बेटा क्या हुआ? मामा मुझे बहुत दर्द हो रहा है और मुझे इस आँख से दिख भी नहीं रहा। चलो चलो बेटा, जल्दी हम डॉक्टर के पास चलें। इस तरह से उस बच्चे की आंखों की रोशनी बहुत प्रभावित हुई और उसे और भी मानसिक कठिनाइयों का सामना करना पड़ा। आज 21वीं सदी में हमने इतनी तरक्की कर ली है जहाँ साइंस एंड टेक्नोलॉजी के माध्यम से हमें हर सुख सुविधा उपलब्ध है। बट ऑलवेज रिमेम्बर वन थिंग, टेक्नोलॉजी इज अ यूजफुल सर्वेंट बट अ डेंजरस मास्टर। डोंट लेट टेक्नोलॉजी कंट्रोल यू। अपने ज्ञान विज्ञान से हमने टेक्नोलॉजी को बनाया है, टेक्नोलॉजी ने हमें नहीं। और हाँ, टेक्नोलॉजी, गैजेट्स और डिवाइसेस ही सब कुछ नहीं है हमारी तरक्की में, हमारे संस्कार और रिश्ते भी बहुत महत्व रखते हैं। माना कि साइंस एंड टेक्नोलॉजी से हमारी बहुत तरक्की हुई है, बट प्लीज डोंट बी अ सर्वेंट टू योर टेक्नोलॉजी, यूज इट वाइजली। बच्चों को अच्छी परवरिश देना हर माता पिता की नैतिक जिम्मेदारी होती है, और वे माता पिता बच्चों के विकास में सक्रिय और सकारात्मक भूमिका निभाते हैं जो अपने बच्चों की परवरिश एक मित्र, एक शिक्षक और एक मार्गदर्शक बनकर करते हैं। और अगर इनकी आंखों के तारे इनकी आंखों से ओझल हो जाए, नहीं नहीं नहीं, ऐसे ख्याल से भी इनका मन घबराता है। तुझको ना देख तो जी घबराता है, तुझको ना देख तो जी घबराता है, देख के तुझको दिल को मेरे चैन आता है।
देख के तुझको दिल को मेरे चैन आता है। ये कैसा रिश्ता है कैसा नाता है, ये कैसा रिश्ता है कैसा नाता है। देख के तुझको दिल को मेरे चैन आता है, देख के तुझको दिल को मेरे चैन आता है। जिस तरह एक पौधा खाद पानी और सूरज की पर्याप्त रोशनी पाकर एक स्वस्थ हरे भरे पेड़ में विकसित होता है, उसी प्रकार एक बच्चा ज्ञान के मंदिर अर्थात विद्यालय में आकर अपने शिक्षक गणों से शिक्षा प्राप्त करके जीवन के सारे कौशलों में पारंगत होता है। क्यों इस कदर हैरान तू, मौसम का है मेहमान तू, वो दुनिया सजी तेरे लिए, खुद को जरा पहचान तू। और हमारी यह परंपरा सदा से चली आ रही है, जो बच्चों के उज्जवल भविष्य के निर्माण में हमेशा से सहायक रही है। किस्मत थी जैसे रूठी, उम्मीद भी थी टूटी, अब सारा आसमां है मेरा। खुलने दो बंद मुट्ठी, कर देंगे सबकी छुट्टी, अब सारा आसमां है मेरा। कुछ ख्वाहिशें हैं जो पूरी तो होने दो, इन रंजिशों को बंदिशों को तोड़ दो। मारी छलांगे थोड़ी मस्ती कर रांगे, अब चल पड़ी स्टार्टिंग से प्लीज। ठीक है ठीक है।
तुमसे हो न जाए, पासाओ गले से लगा लो, हमी से चुरा लो, दिल में कहीं तुम छुपा लो। हल्की हल्की तानी ऐसे, दिन में रात न हो जाए, हम आंचल तो फैला दे पर बरसात न हो जाए, होने दो बरसातें, करनी है कुछ बातें, पासाओ गले से लगा लो, हमको हमी से चुरा लो, दिल में कहीं तुम छुपा लो, हम अकेले खो न जाए, दूर दिल हो न जाए, आसाओ गले से लगा लो, हमको हमी से चुरा लो, दिल में कहीं तुम छुपा लो। हल्की हल्की तालियों की आवाज आनी चाहिए प्लीज। तुम पे मरते हैं, हम मर जाएंगे, ये सब कहते हैं, हम कर जाएंगे, सिंदूर से तुम अब ये मांग जरा भर दो, कल क्या हो किसने देखा, सब कुछ आज अभी कर लो, हो ना हो सब राजी, दिल राजी, रब राजी, पासाओ गले से लगा लो। हाँ ऐसी
हार की ते पूरी गौर करिया चौदवी दे चंद वर्गा तुरे हिक तन तन के निराए पटाका गन दा सेम बस फड़े पिंड दी पूरा फुरती मार के चढ़दा नी मुंडा जट्टा दा है गबरू मूरे बन के गुलाबी पग खड़दा नी मुंडा जट्टा दा है गबरू मूरे बन के गुलाबी पग खड़दा नी मुंडा जट्टा दा है सड़कां ते मोड़ दें वे तू की जाने किन्नियां दे दिलां विच ओढ़ दें जदों हार ले नू शहर दियां सड़कां ते मोड़ दें तू की जाने किन्नियां दे दिलां विच ओढ़ दें सरकारां विच बैणी उठणी गुस्सा चढ़दा ता पारे वांगू चढ़दा नी वक्त जट्टां दा है गबरू मूरे बन के गुलाबी पग खड़दा नी मुंडा जट्टा दा है गबरू मूरे बन के गुलाबी पग खड़दा नी शान तरंगे दी मित्र
हो देश काम ले जड़े शहीद हुंदे हड्डोले हुरां दे कदे ओ लोड़ दे ना हो मंगती बन के जे दर ते मौत आ ਦੀ ਖੈਰ ਪਾਉਂਦੇ ਖਾਲੀ ਮੋੜ ਦੇ वेल डन बहुत बढ़िया, सबका नाचने का मन कर गया। अब एक सूचना दे दूं सभी को, वंस मोर भी करेंगे। अभी वंस मोर करवाएंगे, पहले थोड़ी सी सूचना सुन लो कि अब आपकी फंक्शन का ये लास्ट सीन था, बहुत बढ़िया एनर्जेटिक और पूरे एनर्जी वाले हमारे स्टूडेंट हैं ये, तो अब एनर्जी लगानी है स्टडी में 24 से। तो कल आपकी छुट्टी रहेगी और 24 से यूनिट टेस्ट है, तो कल बैठ के सबने स्टडीज़ करनी है घर जाके, फंक्शन को भूल के, और आगे अगला फंक्शन और ज़ोर से करेंगे फिर। तो इसलिए अच्छे मार्क्स लें और आगे अच्छे रिजल्ट दें, एग्जाम्स आर नियर, सो बी रेडी फॉर दैट ऑल्सो। तो और सभी पेरेंट्स को सूचित किया जाता है, अभी टाइम 31 जनवरी तक 10 बजे से 3 बजे तक रहेगा बच्चों का, स्टडीज़ का टाइम है, 24 से यूनिट टेस्ट है इनके, और कोई भी बच्चा एब्सेंट ना हो। और कल 26 जनवरी में पार्टिसिपेट करने वाले बच्चे वो विद्यालय में उपस्थित रहेंगे, उनके टीम इंचार्ज, म्यूज़िक टीचर और नेशनल एंथम वाले बच्चे, वो सब कल 10 बजे स्कूल में आ जाएंगे, क्योंकि कल उनकी रिहर्सल है स्टेडियम में और 24 को फुल ड्रेस रिहर्सल है। तो ये सभी के लिए सूचना है। सो नाउ वंस मोर, एक और परफॉर्मेंस है अभी, आप सभी को बता दूं मैं, पहले इनका प्राइज डिस्ट्रीब्यूशन करा। हाँ जी मैम, इसके बाद एक और परफॉर्मेंस भी है हमारे पास बहुत स्पेशल वाली, आप सभी से अनुरोध है कि आप अपने अपने स्थान ग्रहण कर लें। और एक जो अभी आपने अल्टीमेट परफॉर्मेंस देखी है, ऐसी ही एक और, वंस मोर तो करेंगे ही करेंगे, बट एक और बहुत ज़बरदस्त परफॉर्मेंस आने वाली है, अपने अपने स्थान को छोड़िए नहीं। एंड नाउ आई वुड हैंड ओवर द माइक टू मिस्टर हिमांशु गक्खड़ फॉर द फर्दर प्रोसीडिंग। थैंक यू ऊर्जा।
सो जरूरी सूचना एक और भी है, विकास रहेजा जी जो कि भारत विकास परिषद शहीद भगत सिंह शाखा से जुड़े हुए हैं, उनकी तरफ से भंगड़ा अप्रिशिएट किया गया है और भंगड़े को देखकर उन्हें 500 रुपए की प्रोत्साहन राशि न्यू सतलुज एजुकेशन सोसाइटी को दी। एक और सूचना है और 500 रुपए ही गौरव खुराना जी एसोसिएट प्रोफेसर भंगड़े को देखकर खुश होकर प्रोत्साहन या सहयोग राशि दे रहे हैं। धन्यवाद आप सभी का। नाउ बच्चे भी वेट कर रहे हैं, अभी डांस तो हमने टॉप टॉप कर दिया, आप हमारे प्राइज कर रहे हो ना वेट। हाँ जी, तो मैं बुलाना चाहूँगा मंच पे श्री विकास रहेजा जी जो कि मेंबर हैं भारत विकास परिषद श्री भगत सिंह शाखा, और पवन भार्गव जी, अब मैं चाहूंगी कि हमारे अतिथिगण हमारे बच्चों का हौसला अफजाई एक स्मृति चिन्ह देकर के करें, और आप सबसे चाहूंगी कि आप तालियों की गड़गड़ाहट से इनका हौसला अफजहन करें। बेटा जितनी एनर्जी उन्होंने आपको दी है कम से कम उतनी तो दो एटलीस्ट, और साथ में हमारे साथ अ परफेक्ट विजन एपीवी प्रोडक्शन से भी टीम है हमारे साथ। सबसे पहले श्री पवन भार्गव जी, अनुपमा जी, रितु जी, विशाल जी और लवप्रीत जी, और इनका सहयोग हमें हमारी मेकिंग में भी रहा है। 2-3 दिन हमने पूरा सहयोग लिया है सर से, देख पा रहे हैं मंच पर से हमारे डायरेक्टर सर एवीपी टीम को सम्मानित करते हुए, और मैं चाहूंगी कि मैम भी ज्वाइन करें। एक बार इन सभी के लिए जोरदार तालियां। ठाकुर जी की ब्लेसिंग, हमारी माता श्रीमती कौशल्या देवी के आशीर्वाद से आज का कार्यक्रम बहुत अच्छी तरह से संपन्न हुआ। इस सब के पीछे मेरे मेहनती स्टाफ, प्रिंसिपल और जो टीचर्स हैं उनका बहुत बड़ा सहयोग है और बहुत बड़ी मेहनत है। मैं अपनी तरफ से सब स्टाफ को बधाई देता हूं और उन बच्चों को भी बधाई देता हूं जिन्होंने बड़ी मेहनत करके अच्छी तैयारी करके आज का कार्यक्रम सफल बनाया, और पेरेंट्स का भी मैं धन्यवाद करता हूं जिन्होंने हमें बहुत कोऑपरेट करा और पूरी शांति से और संयम से बच्चे बैठे हैं। मैं सबका धन्यवाद करता हूं और सबको बहुत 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 बधाई, बहुत बधाई, धन्यवाद। बोली माख्यों मिठी बोल देने दिल लुट लें गुराने बख्श दती परांदे वाली दिल हार की ते पूरी जोर करिया चंद वर्गा तुरे हिक तन तन के निराए पटाका गन दा सेम बस फड़े पिंड दी पूरा फुरती मार के चढ़दा नी मुंडा जट्टा दा ए गबरू जदों हारले नू
शहर दिया सड़का ते मोड़ दे वे तू की जाने किन्निया दे दिला विच ओड़ दे जदो हार ले नू शहर दिया सड़का ते मोड़ दे तू की जाने किन्निया दे नू चढ़दा नी वक्त जट्टा दा है गबरू